day in and day out? Is it pain? Is it stiffness? Is it some other problems? Jo bhi aapko pareshan kar raha hai, please make a note of it and write down in the chat box along with your number so that I myself can take up those questions at the fag end of the webinar. So yeh webinar kin logon ke liye hai? Who is this webinar for? People who are tired of taking pills and are looking for some natural solutions working through your own body. Aap kis tarah se apne body ka istemal karke apne ko tandrust rakh sakte hain aur jo bhi problems hai usse bahar nikal sakte. The neuromuscular health issues. अब उसमें क्या क्या आता है आई विल बी शेयरिंग शॉर्टली सो यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि हम लोग किन बीमारियों पर फोकस कर रहे हैं एंड हाउ एग्जैक्टली आर वी प्लानिंग टू कम आउट ऑफ इट. तो कितने लोगों को यहाँ इन स्पाइट ऑफ टेकिंग एलोपैथी और व्हाटएवर अदर मेडिसिन यू आर टेकिंग देर इज नो रिलीफ at all from pains and aches. Please write down in the chat box, kitne logon ko dawai kha ke bhi aaram nahi. Countdown 4, 3, 2, 1. Kavita ma'am. So how many of you all have no relief in spite of trying or maybe tried already different kind of therapies? Kitne logon ko aaram nahi hai? Please answer in the chat box, yes or no. How many of us want to explore further on how to come out of our problems naturally through our own breath? Kitne logon ko janne ki utsukta hai ki hum apne breath hold se kaise apne current problem se bahar nikal sakte? The audience seems very quiet. Sab log bahut serious ho rahe hain. So can we have a few participants who would exactly like to share what problems and pains you are going through and you're looking for a solution? Kitne log yahan natural methods se healing karna chahte hain? How many of you all want to get healed naturally? So how many of you all want to get healed naturally? Kitne log naturally heal hona chahte hain and are ready to work upon themselves dedicatedly? To fir hum log aage chalte hain ki kaise hum log अपने करंट प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं. ओनली टू हैंड्स रेस्ड सो सीम्स लाइक नॉट मेनी पीपल हैव मच ऑफ अ प्रॉब्लम इज दैट सो. ओके कोमल मैम आई कैन सी योर हैंड्स अप. ओके सो क्विकली राइट डाउन इन द चैट बॉक्स लेट्स मेक इट अ लिटिल मोर इंटरैक्टिव. क्या है आपकी प्रॉब्लम जिससे आप दिन रात पीड़ित हैं? योर मोबिलाइजेशन इज अफेक्टेड, योर क्वालिटी ऑफ लाइफ इज अफेक्टेड. इट कुड बी नी पेन, इट कुड बी बैक पेन और एनी अदर जॉइंट रिलेटेड इश्यूज विच वी आर गोइंग टू डिस्कस फर्दर. ओके सो हाउ मेनी ऑफ यू ऑल गिव मी परमिशन to share the screen so that you can know further how to come out of your disease. So unless and otherwise I have your permission, I will not be sharing the screen. So can I have your permission, please? Please write in the chat box. Okay, thank you so much. Just give me 2 minutes.
Can everybody see the screen? Ashtang Chikitsa Online Therapy for Neuromusculoskeletal Problems. हम लोग किस लिए इकट्ठा हुए हैं आज? Neuromusculoskeletal Problems के लिए. Namaskar, I welcome you all to the Ashtang Chikitsa webinar. My name is Rachna Bothra and I'll be your host for today's webinar. I'm a part of an organization called Lavisa Healing and Fitness Private Limited. In today's webinar, we will present to you a unique therapy for curing musculoskeletal problems that you or someone in your family may be suffering from, but have not yet found permanent relief despite spending a good amount of money on various treatments. Ashtang Chikitsa can also be used as a preventive method so that your internal organs are functioning at their optimum levels. So now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi. Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of allopathic treatment, not only in India, but Europe and the US as well. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer. At Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa to address the structural issues of a human being. So when we say the structure of the human body, the musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body functions in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. A profound way of addressing the aspects of a human body. Now let's come to the fact as to who is this webinar for. Ye webinar aakhir hai kiske liye? People who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their health problems. So reversing neuromusculoskeletal problems with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. So Swamiji will talk about the Ashta Sharir. Now, what is this Ashta Sharir? Srishti Sharir, Garbha Sharir, Dosha Sharir, Marma Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti and the Vikriti Sharir. So jab hum neuromuscular health issues ke bare mein baat karte hain, so the Prakriti and the Vikriti Sharir are the two parts which we cover. That is, the Prakriti means natural, so regenerative factors. Vikriti is exactly the opposite, degenerative factors. तो होता क्या है जब imbalances होती है शरीर में, यानी कि regenerative factor is not as fast as the degeneration, तो imbalances से जो आपको फील होता है वो है पेन, स्टिफनेस, इन्फ्लेमेशन. सो नाउ लेट्स सी हाउ वी कैन कम आउट ऑफ दीज प्रॉब्लम्स. उसके पहले डिस्कस करते हैं व्हाट वी कैन हील थ्रू अष्टांग चिकित्सा. नी पेन, लोअर बैक पेन, हिप इश्यूज, पेन इन द लेग, ड्रॉप फुट, स्पाइन रिलेटेड इश्यूज, स्लिप डिस्क, डिस्क बल्ज, वीक स्पाइन, स्पॉन्डिलाइटिस, frozen shoulder, tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy or the nerve issue. Ashtang Chikitsa can also heal certain disorders which has absolutely no cure in other therapies.
muscular dystrophy, multiple sclerosis, TMJ disorder, varicose veins, psoriatic arthritis, Ehlers-Danlos syndrome, spinal stenosis, myasthenia gravis, Bell's palsy, cervical spondylitis, carpal tunnel syndrome, ataxia, Guillain-Barré syndrome, AVN, Alzheimer's disease or dementia, glaucoma, vertigo, anky losing spondylitis. So let's hear from Swami Raj Vibhuji what exactly he has to say as to how we can come out of our current health issues. Thank you for listening to me patiently. I just tell you how we are going to proceed in the webinar. Iske baad aap sunne wale hain how to come out of your health problems by Swami Raj Vibhuji. You will be listening to his recorded video. Then we will be inviting somebody who is a current participant or has already completed his course, how he has benefited out of Ashtang Chikitsa. Uske baad hum log program details share karenge. Last but not the least, Swami Raj Vibhuji himself will be coming to the webinar live to answer all your questions. So quickly likh daliye kuch bhi problems jo aapko pareshan kar raha hai in the chat box along with your name and number. I myself will be taking up the questions. We will try to take up maximum number of questions possible. Till then, thank you so much. Over to Anil ji to share the recorded video. Namaste. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, they actually create every movement in your body. आपके शरीर में वही movement create करना है. So I'll take one example and let's go ahead understanding why problem happens and what is the solution. मैं एक एग्जाम्पल से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. सो सपोज व्हाट इज द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. सबसे कॉमन प्रॉब्लम क्या है आज के समय? नी पेन. लेट्स टेक नी पेन एज एन एग्जाम्पल एंड अंडरस्टैंड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. हम बात क्या कर रहे हैं उसके बारे में. नी पेन से स्टार्ट करते हैं, राइट? सो सम पर्सन हु गॉट एन इंजरी इन वन ऑफ द नीज विल गेट अ नी प्रॉब्लम इन दैट लेग, है कि नहीं? अगर एक नी इंजरी किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज्ड वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. People are still getting into problem. Then, when you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की problem लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे common चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So, the next thing can be degeneration. यानी कि आपके knee घुटने में जो कार्टिलेज था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा, उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया. नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. The doctor will still say there is a localized problem at the knee. वो करेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, and he would try to see the problem there itself. वहीं पे वो problem ढूंढने की कोशिश करेगा और solution ढूंढने की कोशिश करेगा. But do you know why inflammation happen in your body?
वाई इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे, शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. इफ योर लिवर गेट्स इंपैक्टेड देयर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. इफ योर डाइजेशन इज नॉट प्रॉपर देयर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. थर्ड थिंग, इफ देयर इज एन इंक्रीज्ड यूरिक एसिड इन योर बॉडी, योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, देन ऑल्सो देयर विल बी इन्फ्लेमेशन. सो क्या इसका रीजन ढूंढा गया आपके लिए, why this inflammation is happening? No. So even if you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%. 95% जब तक लिवर का डैमेज नहीं होगा तब तक लिवर के टेस्ट में कुछ भी नहीं आने वाला. So your problem will remain undiagnosed. Usually these diagnoses are not done. तो इन्फ्लेमेशन क्यों है यहां पे आपके जॉइंट में प्रॉब्लम क्यों, बिकॉज देर इज अ लिवर प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज अ किडनी प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज एन इश्यू विथ डाइजेशन. नाउ रचना जी सेड आफ्टर मेनोपॉज ऑस्टियोपोरोसिस ऑस्टियोआर्थराइटिस इज वेरी कॉमन. यस, व्हाट डज इट मीन ऑल्सो, आपका घुटना का दर्द क्या रीजन क्या हो सकता है, हॉर्मोन इम्बैलेंस, इजंट इट. अनदर रीजन इज हॉर्मोन इम्बैलेंस. हार्मोन इम्बैलेंस होगा तब भी आपके घुटने में दर्द आएगा, कमर में दर्द आएगा, लोअर बैक पेन एंड योर नी पेन कैन हैपन. सो व्हाट आर यू डूइंग टू बैलेंस योर हार्मोन्स, देयर इज नो वे, कोई तरीका नहीं है. नाउ इफ द ऑस्टियोपोरोसिस हैज हैपेंड, हड्डियां अगर ब्रिटल हो गई, कमजोर हो गई हैं, पोरस हो गई हैं, बहुत जल्दी टूटने की आशंका रहती है इसके अंदर. इफ दे हैव बिकम ब्रिटल बाय कैल्शियम, हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस by taking calcium, not even a single example. Ek bhi example nahi hai. Rather, do you know if you take long-term calcium, the chances of breast cancer will increase by 200%. So, I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or disalignment or some kind of a breakdown at a localized position. The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons. So what we are talking about is there are 8 major factors, 8 karan hain because of which one problem happens, jiski wajah se ek problem aati hai. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 karanon pe kaam karna padega. This is Ashtang Chikitsa. Now, in the last 50 years, पिछले 50 साल 100 साल तक का आप ले जा सकते हैं. There is example for that. Nobody has come out of their issues. घुटने आज तक किसी के ठीक नहीं हुए ना. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा to the extreme, what the doctor will say, do a knee replacement. अपने घुटने बदलवा लीजिए. So what does it mean? It cannot be treated. According to the modern treatment, it cannot be treated. Ye theek ho hi nahi sakta. So I would tell you to remember your grandfather, grandmother. Apne dada, dadi, nana, nani ko yaad karein zara. Kya unko itni age mein problem thi? Did they have problem at this age? No. So why deterioration or the problem was not happening at that time? To this scale. Is scale mein us samay problem ho hi nahi rahi thi. Aaj kyun ho rahi hai? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. Isko mazboot karne ke liye, strong karne ke liye, hum koi kaam nahi kar. So let's start. Ashtang Chikitsa. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. Jab main aapko bolunga sharira, iska matlab body as well as mind. Because in Kumbhak Paddhati, in Kumbhak Kalachar or Ayurved Kalachar, in Yoga Kalachar, there is nothing called as mind separately. It's always Sharira. Both body and mind complex is called as Sharira. Main ek example doon aapko. Let's take example. Open your mouth and try to think. Apna muh kholiye aur sochne ki koshish kijiye. Open your mouth and try to think. Oh, it becomes difficult. 50 किताबें पढ़ लीजिए, दिमाग को रोकने का कोई तरीका नहीं मिलेगा.
एंड जस्ट अ लिटिल बिट इफ यू नो हाउ इट वर्क्स, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया तो एकदम से पकड़ लेते हैं, यू जस्ट कैच इट देन एंड देयर. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. सो इज योर एक्शन एंड योर माइंड डिफरेंट? इज योर बॉडी एंड माइंड डिफरेंट? नो, इट इज नॉट डिफरेंट, ये अलग नहीं. सो योर बॉडी एंड माइंड कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टेंटली स्ट्राइव्स टू लिव. ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के, हा या ना? सो देर इज समथिंग कॉल्ड एज प्रकृति, न्यू सेलुलर फॉर्मेशन. नए नए सेल्स और टिश्यूज आपके शरीर में बनते हैं. एंड देर इज अनदर एस्पेक्ट कॉल्ड विकृति. लॉट ऑफ सेल्स विच हैज एज्ड, दे डाई. बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से, वो खत्म हो जाते हैं आफ्टर अ सर्टन टाइम पीरियड, सर्टन एज, दे वेयर ऑफ. दिस इज वेयरिंग ऑफ इज कॉल्ड एज विकृति एंड प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्रकृति. राइट? ये दो चीज हमेशा चल रही है. देर हैज टू बी अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स, मैन्युफैक्चरिंग एंड रिलीज. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. Now, I'm giving you another example. We will take examples so that you understand what I'm saying. बहुत सारे example लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये these are things you know already, but you are not paying attention to your body. आप ये चीज जानते ही हैं, मगर वहां पे ध्यान नहीं जा रहा आपका. So when there is a polluted area, you enter a polluted area. एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. If you watch your breath, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, what happens more, inhalation or exhalation? जरा सोचिए, please think about it, because your body is the primary responsibility. क्या करते हैं आप? ज्यादा inhale करते हैं, ज्यादा exhale करते हैं, ज्यादा सांस लेते हैं, छोड़ते हैं, ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते आप. Your body doesn't want to. अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है. You don't take in, you try to exhale more. If you get tired, agar aap thak jate hain, what is tiredness? Thakna kya hua? Lot of toxins in the body, isn't it? What do? You do long exhalation. Oof. This is what you do. You do long exhalation, less inhalation. Now, for holidays, if you go to a hill station, agar holiday ke liye aap hill station mein gaye, what happens more, inhalation or exhalation? If you observe, you inhale more. जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, if there is a right situation, your body wants to manufacture more, it inhales more. When there is a bad situation, your body wants to throw out more. आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, more exhalation. So how is your environment, nearby environment? आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी humanity. I'm just talking about humanity. I'm just saying it in that way. हमने क्या किया वातावरण का? खराब कर दिया. Do you think your body wants to inhale more or exhale more? It wants to inhale less and exhale more. So is construction happening more or destruction happening more? Lot of destruction, no construction. So आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. What kind of food you are eating? भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? Genetically modified food, isn't it? Your body doesn't want to take it. लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता. Your body pukes it out also sometimes. वो बाहर निकालना चाहता, it doesn't want to take in. So regeneration will happen more or degeneration will happen more? Degeneration will happen more and correlated with the situation. इसीलिए आपके joints घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है. Regeneration नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. So there is an imbalance of prakriti and vikriti. इसका balance होना चाहिए था, मगर ये balance नहीं हो पा रहा है. So ये दो का अगर आप balance नहीं बनाएंगे, there is no chance of recovery. So what are you doing to create a balance of these two things? You are not doing anything. तो आप ना treatment करेंगे नहीं तो होगा कैसे? First of all, so this is the first thing that we need to get to, a balance of prakriti
and vikriti, a balance of regeneration and degeneration. And there is a method to do it. Iska ek tarika hai karne ka. Agar aap apne aap ko bachana chahte hain, what do? Somebody is hitting you, koi aapko maar raha hai. You feel damage, na? You think there will be a damage. What do you do? Kya karte hain aap? Saans rok ke tight kar lete hain apne aap ko. You hold your breath and tense your body, isn't it? Yes or no? Aap jante hain is baat ko. Aisa nahi hai. Whatever I am saying, you know it already. To aap saans rok ke bachate hain na? Agar horror movie dekh rahe hain, if you are watching a horror movie, there are certain scenes that you don't want to watch. Dekhna nahi chahte na, haath rakh lete hain aankhon pe. Ek bachche ko dekho. See a kid. The kid will close the eyes. So you hold your senses also to protect yourself. Apne aap ko bachane ke liye, apni drishti ko, kahin pe kharaab smell aaya to aap rok lete hain na saans. You hold your breath. If there is a bad sound, you close your ears. Aap nahi sunna chahte isko. You hold your senses. So holding your breath, holding your senses is called as kumbhak. Isko naam de rahe hum. So it is not just breath hold. It is the hold of senses also. Aapki panch tanmatra hai jo hai. Shabda, sparsha, roop, rasa, gandha. All the five senses. You hold the senses to protect yourself. So there is a way of creating more prakriti and balance out the vikriti. You can't stop vikriti. Dekhi, aap degeneration stop nahi kar sakte. This is a natural process of life. You will age, but you must age gracefully. Theek hai, toh, how to balance vikriti? There is a method to balance vikriti. Ashtang Chikitsa will give you that method to enhance prakriti and balance the vikriti. So then, next thing, when there is a regeneration, koi nahi cheez paida ho rahi hai, so it will expand. Isn't it? Wo phailega. Ek shishu itna chota sa paida hota hai. There is a little infant which gets born and then the infant expands. Isn't it? This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion. Sahi tarike se santulit vistar. Isko kya kahenge? Santulit vistar. Suppose your one hand becomes long, the other hand remains short. Ek haath lamba ho gaya, ek haath chota reh gaya. Will you get joint problem in one of the shoulders? Aapko ek shoulder mein joint problem aayegi na? So, if you have one leg a little longer than the other leg, ek paon zyada lamba hai, dusra paon thoda chota hai. So you will get knee pain in one leg. Aapke ek paon mein knee pain hoga. You will get hip pain at one side of the hip. If your body is not aligned, the right side and the left side is not aligned, you will get a problem. Neuromusculoskeletal problem. Agar aapki ek muscles khich gaye because of uneven expansion, skin dheeli ho jati hai na? Skin becomes flabby when there is an uneven expansion. You get stretch marks, isn't it? You know what is stretch mark? You get stretch mark because there is an uneven expansion. Asantulit vistar agar hota hai, toh bhi aapki body mein problem aa sakti hai. At muscles, at joints. Aapki maspeshiyon mein problem aa sakti hai, maspeshiyan phat sakti hai, aapke joint mein problem aa sakti hai. Hai na? Wahan pe, so disalignment. If you see at this point of time, most of the people do not even walk straight. The way we are sitting, the way we are living our life, we don't even sit straight. Kitne log seedha baithte hain? You always take a backrest, isn't it? So there is always, there will be, if you don't use your body proportionately, there will be disalignment. Aur aapki joint problem disalignment ki wajah se bhi ho sakte. There are three basic disalignment that happens in the body. Three basic disalignment. Hai. Nabhi, your navel can get disaligned. We call it dharan. Your chest can get disaligned. Aapki chhati disaligned ho sakti hai. That part is called as kaudi. And your legs can get disaligned. Aapke jaanghe disaligned ho sakti hai. That is called as nale in the local terminology.
Nabhi Kaudi Nale. Now, if your nabhi, if your navel get disaligned, you'll get into digestive issue, metabolic issue. Aajkal diabetes bahut ho raha na? Aajkal diabetes bahut ho raha. Do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel? But nobody is correcting it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of Kaudi or the chest factor, and the disalignment of the thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem, ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? Aap kya kar rahe hain isko balance karne ke liye? So ek kaam kar rahe hain, let's see how do we balance. Hum balance kaise karte hain dekhen zara. Apne daaye haath ko pakad le, hold your right hand over the top and try to pull it, khichne ki koshish kare. Just pull on the left side, bayi taraf khichne ki koshish kare. When you pull, what do you do? Ye zor lagane ke liye aap kya karte hain? You hold your breath, yes or no? Saans roki aapne? Even if you have to align yourself, what is the basic key? Wo kunji kya hai? Wo chabi kya hai? It is kumbhak. It is holding your breath. So if you use breath hold in a particular manner, you can align the whole body. That is what we teach in Ashtanga Chikitsa, how to align your body. And once your body is aligned, you will feel very light. Aapko halka mehsoos hoga. You lose excess of weight. Jo bhi aapke sharir mein bachane ke liye sharir ne kuch bhi kiya hai, wo aapka theek ho jayega. So Sankhya Sharir, this is the second factor. Now again, if you have to align, or Sankhya, if you have to correct the Sankhya, you have to use Kumbhak. Now let's go. Let's go to the third part, Pramana. Now, one more thing in Sankhya, what I want to actually tell you, that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest. Agar ye tarika pata hai na, then only you will be able to align. So it needs a little commitment. Ek thoda committed atmosphere chahiye hota uske liye. That is why we teach it in the class. Hum class mein sikhate. Now the fourth aspect, pramana sharira, prakriti, vikriti, sankhya, pramana. Chauthe pe aage hum, pramana. Pramana means density. Iska matlab hota hai density, gurutva, bhar. Density. Isi ko dhatu bhi kehte hain. We call it dhatu. There are different types of tissue in your body, isn't it? Aapke sharir mein alag alag tarike ke koshikaye hain. Like bone is very much dense. Haddi jo hai wo bahut bhari hoti hai. Your muscles is less denser than your bone. Aapki jo maspeshiyan hai wo usse kam ghanatva hai usme. Aur aapke fat mein adipose tissue jise kehte hain, your fat muscle, wo your fat tissue or adipose tissue is very light compared to the muscles and bones. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. People who have denser bones and muscles, their weight is high even though they are lean. वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. So there are different kinds of tissues. This is called as सप्त धातु. Seven different density tissue की है आपके शरीर. There are seven different densities, tissue of different densities. रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र. These are seven densities. Ye alag alag bhar ke tissues hain. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. Aapke andar jitne bhi organs hain, heart, liver, lungs, kidney, ye jitne bhi organs hain na, inko kaam karne ke liye, there is a density required. So we are losing on the density of our organ. Hamari organ weak ho rahi. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. Hana? It has also a relation with liver. What is kidney disease? Your kidney is not functioning properly. Organ damage aajkal jada hai. You will see more chronic disease are there. Hana? Organs are related disease. So how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver.
आपको लीवर ठीक करना पड़ेगा. इज देयर अ मेडिसिन टू करेक्ट लीवर? नो, देयर इज नो मेडिसिन टू रिजुवेनेट योर ऑर्गन. आज तक कोई दवाई नहीं बनी है आपके हार्ट को ठीक करने के लिए, आपके किडनी को ठीक करने के लिए, आपके लिवर को ठीक करने के लिए, आपके पैनक्रियास को ठीक करने के लिए, आपके लंग्स को. देयर इज नो मेडिसिन, देयर कैन नॉट बी अ मेडिसिन. दवाई हो ही नहीं सकती है. सो यू विल हैव टू वर्क इंटरनली. आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते. यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट? बट पीपल इन टू स्पोर्ट्स एंड वेट ट्रेनिंग एंड एक्सरसाइज, दे ऑल्सो गेट डायबिटीज, दे ऑल्सो गेट हार्ट अटैक. 40-40 साल के जवान जो है वो बॉडी बिल्डर्स, वो हार्ट अटैक आ रहा है. एक्सरसाइज कैन नॉट रिजुवेनेट योर ऑर्गन. एक्सरसाइज से आपका हार्ट स्ट्रांग नहीं होने वाला. सो हाउ विल इट हैपन? ये होगा कैसे? शुड वी डू ए लिटिल एक्सपेरिमेंट? एक एक्सपेरिमेंट करें. नाउ कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस. अपने बाई हथेली को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से. मेक अ फिस्ट फ्रॉम द राइट हैंड, कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस एंड ट्राई टू पुश योर लेफ्ट पाम वेरी हार्ड. जोर से धक्का दीजिए अपने बाएं हथेली को, पुश कीजिए, जोर से पुश कीजिए. हाउ डू यू क्रिएट दिस स्ट्रेंथ ऑफ पुशिंग? ये जो शक्ति आप क्रिएट करेंगे, जो स्ट्रेंथ पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ, यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ बिहाइंड. करके देखिए दोबारा, अगेन डू इट अगेन. सी, पुश इट हार्ड. यू होल्ड योर ब्रेथ, सांस रोकते आप, बट सांस रोक के By holding the breath, where are you creating the trigger? वो trigger कहाँ? वो effort कहाँ create कर रहे हैं? Here, यहाँ पे कर रहे हैं effort, बाहर कर रहे हैं. External effort डाल रहे हैं ना? You are making an external effort. By holding your breath, you are making an external effort. So when you lift something, तो ये भार आप उठाते हैं. So how do you lift weight? Weight कैसे lift करते हैं? You hold your breath. You can't lift weight without holding your breath. You hold your breath. And you, when you lift weight with the right hand, suppose कीजिए आप दाएं हाथ से weight उठा रहे हैं, the trigger goes to the right hand muscles. दाएं हाथ के muscle में trigger चला जाता है, and this becomes strong. Your right hand muscle grows. ऐसा ही होता है ना, bodybuilding ऐसा ही होता है ना. This is what how weight training and bodybuilding happens, isn't it? So by holding the breath, you are creating an external trigger. Now, very important part of this webinar. You hold your breath and do not move your body. What will happen? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं. क्या होगा? What will happen? You are not creating an external trigger. अब बाहरी दिशा नहीं दे रहे इसको. तो कहां जाएगा ये? डायरेक्शन कहां जाएगा? इंटरनली योर हार्ट रेट विल इंक्रीज. आपके हार्ट बीट से हो जाएगी ना, गर्मी लगने लग जाएगी शरीर. यू स्टार्ट स्वेटिंग आफ्टर सम टाइम, पसीना आ जाएगा. वेयर डिड द ट्रिगर गो? इनसाइड. So by breath hold, you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai. Dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtang Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है? तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that. कोई दवाई नहीं है उसके लिए. And there cannot be a medicine. कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you, for youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside and rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live.
If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. ऐसी जगह है जहां पे की movement होती है. There are junctions. Muscle and nerve junction. Muscle and bone junction. Two bones and there is a junction. ऐसा ही है ना? दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है. Organ, आपकी आंतों के बीच में. Lungs, organs and the external body is connected. ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं जुड़ी हुई. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा. इफ दिस जंक्शन पॉइंट इज ओके, लुब्रिकेटेड एंड फ्लेक्सिबल, यू कैन परफॉर्म बेटर. अगर ये जंक्शन पॉइंट ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से मूवमेंट कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक मूवमेंट ठीक से होगा. योर ऑर्गन फंक्शन विल हैपन प्रॉपरली. सो दीज आर कॉल्ड मर्मर्स. सो मर्मा needs a constant rejuvenation. इनसे इनको constantly एक तरीके से movement देना पड़ता है. To keep it fine, we need to actually keep, make them move in a particular way constantly. For example, I'm giving another example. If your marmas are not functioning properly, there are two kinds of circulatory movement in your body. आपके शरीर में दो तरीके का movement होगा, blood circulation and lymph circulation. ऐसे मान के चलिए, just think about it, there are tissues and cells. Aapki koshikaye hain. The waste product gets thrown out of their walls. Wo apne bahar apna waste chhod dete. And by movement of tissues and cells, these waste product comes to a certain place called joints or lymph node. Angrezi mein unko lymph node kehte hain. All your joints are lymph node. Aap aise cut karte hain to awaaz aati hai na? If you just tense the joints, there will be a sound. Tact se awaaz aayegi na? Kya hua? Gases release. There is a release of gases and toxins. So it only happens through movement. Wo bina movement ke nahi hoga. Blood circulation can happen without movement because there is a pumping organ. Ek heart hai jo blood circulation karwa raha hai. Lymph ka koi circulation nahi karwa raha. It will only happen by movement of the body. So if you move the body in a particular way, these toxins, they go out of the body. There is a constant rejuvenation of cells. Internal environment saaf banega aapka, tabhi there will be prakriti, new cellular form, better cellular formation. Agar wo environment theek nahi hoga, to wrong cellular formation called, and this is called as cancer. Galat cell bante hai to, cancer kehte hai na usi ko. So because of an internal environment, cancer happens because of a cancerous environment. Aur uske liye, if you want to come out of that, then there should be constant rejuvenation of marma. So isme hum marma ashtang chikitsa mein, there is a part in ashtang chikitsa, there is a part called as anganyasa and marma vinyasa, which actually works upon, there is a particular movement in a particular way with a particular kind of breathing. It's a part of Ashtanga Chikitsa. Now go a little further. Now everything is ready for functioning. Na? Tissues, organ, joint, marma, sab kuch tayyar ho gaya. Now you function, you live your life. You do movement, you do function. Kaam hota hai na? So function, there are three things which are attached to function. Teen cheeze hai function ke saath mein jude. Material, energy and movement. Function means three things. Material, energy and dynamism. इसी को कहते हैं कफ पित्त वात. दिस यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, यूट्यूब यूनिवर्सिटी. सो एवरीबॉडी इज एजुकेटेड. यू नो एटलीस्ट यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ दिस वर्ड कॉल्ड वात पित्त कफ. मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट नो व्हाट इट इज. दे ट्राई टू मेक एन आइडिया. बट मटीरियल, energy and dynamism, kapha, pitta, vata. Most of the problem is attributed to dynamism. Vata dosh zyadatar problem ke saath mein juda hua hai. So what is your joint problem? What is it called as? Vata dosh. Right? Movement ko aap control kaise karte hain? What is vata? Movement. Vata also creates pain. So movement, how do you control movement?
If you want to move your hand, how do you control the movement? अगर आप ऐसे ऐसे तेजी से हाथ हिलाए, देखिए पीछे, अपने पीछे देखिए, how do you control this movement? By holding your breath in a particular manner. अपनी सांसों को एक तरीके से चलाते हैं इसके लिए, yes or no? You control your movement by holding your breath. Without holding your breath, you cannot control your movement. So वात दोष से बाहर आना है तो क्या करना पड़ेगा? If you want to come out of vata dosh, what you need to do is control your movement. Kumbhak karna padega ki nahi karna padega? There is no other way. If you apply joint pain relief sprays or some gel, usse kya hoga? Temporary, you'll get a joint pain relief. Temporary, it's really temporary. Kya aapka ghutna theek ho jayega? No, it will not happen. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha, dosha sharir ko, if you want to correct the dosha imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kaph balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure. Rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So, neuro problem. Usually, kehte hain neuro problem. Somebody was talking about... So, what people were talking about? Spondylitis and what else? Neuro problem. Now, something called as drop foot, neuropathy. है ना? ये चीज आपने सुना होगा. You must have heard of these things. So, neuropathy happens on, you don't have a control. Parkinson, again a neuro problem. There is neuro degeneration, degenerative disease, which the doctor will say it doesn't become fine. It doesn't. No, there is no solution for that. There are sometimes autoimmune disorder of nervous origin, which for which there is no solution. Koi solution hai nahi. So I'll tell you some examples. Main aapko kuch example batata hun. So there was a person who was suffering from paralysis. A 65 year old professor of Delhi University or some associate Delhi University ka koi college hai usme. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example. There was a marathon. There is a marathon runner. She's a lady. A lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs. She couldn't control her legs. Suddenly, uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhe padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak, and in 3 months' time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak. Uska voice box related issue tha. It is also a neuro origin. So he started kumbhak in 4 to 5 months time. He said, I can talk for long now. Main kafi samay tak ab bol sakta hu jo pehle nahi bol sakta. So these are examples of people who have done kumbhak and they have come out of the problem of neuro origin. I'm talking about problems you are talking like Parkinson, paralysis and neuropathy. You can actually revive your
whole nervous system can revive. Let's get to the second last part or the seventh sharira. It is called as garbha sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word garbha means a quality of environment, an environmental quality. So garbha fundamentally is called as quality, and the quality can be created by something called as samskara. Samskara is a way of creating quality. So garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. I'm talking genetics. When you say garbha sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics, isn't it? This is called as garbha sharira. The garbha sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. Your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now being busted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I'm telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say, or what is being said in the world today, can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies lot of forces. Na? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. Na? You walk on earth in the force which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bawajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. You do everything. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? ग्रेविटी तो आपको नीचे खींचता है ना, गुरुत्वाकर्षण आपको नीचे खींचता है. आप लंबे क्यों हो जाते हैं? एक पेड़ ऊपर क्यों उग जाता है? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? आप जोर लगा रहे होंगे ग्रेविटी के विरुद्ध. आप जानते भी नहीं है. You don't even know, notice. But you are applying a force opposite to gravity. Suppose कीजिए आपके अंदर this force becomes weak inside you. Gravity के opposite force लगाना कमजोर हो गया. आपको कैसा फील होगा? हाउ विल यू फील इन योर बॉडी एंड माइंड? यू विल फील हेवी, पुल्ड बाय ग्रेविटी. आप उठा नहीं पाएंगे ना, हल्का महसूस नहीं कर पाएंगे. यू विल नॉट फील लाइट. हाउ विल यू फील हेवी? ऊपर नहीं उठा पाएंगे तो नीचे हेवी फील करेंगे. वेयर विल द हेवीनेस इंपैक्ट? ये हेवीनेस कहां असर करेगा आपके?
joint pain, it will impact the joint, yes or no? This heaviness is called as stress, S-T-R-E-S-S. You talk about stress, but aapko malum nahi hai stress kya? You think situation creates stress? No. Put 10 people in the same situation. 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation. It is your inability to handle a situation creates stress. आपकी क्षमता नहीं है अगर किसी सिचुएशन को हैंडल करने की, तब आपको उसमें स्ट्रेस होगा. सो आर यू डूइंग एनीथिंग टू इंक्रीज योर कैपेबिलिटी एंड द कैपेसिटी टू हैंडल सिचुएशन? नो, यू आर नॉट डूइंग इट. सो आई टॉक्ड अबाउट वन फोर्स, एक फोर्स के बारे में बात किया. द अपवर्ड फोर्स इज कॉल्ड उदाना इन कुंभक कलाचार, इन कुंभक विज्ञान वी कॉल इट उदाना. इसको हम उदान कहते हैं. Have you heard of this word udan? Udan suna naam aapne? Udna, udan. This has come from the root udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from through. 84 alag alag forces mein aap kaam karte hain. Your organs function according to these forces. So which force has gone weak in you because of which you have got into one problem? Aapke andar kaun sa force weak ho gaya jiski wajah se aap problem mein aa gaye? That is what we diagnose in prana shakti diagnosis. Yahi prana shakti diagnosis hai. We find out the force which has become weak in you, and because of that you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. So we do prana shakti diagnosis, and in the 9 weeks you learn the basic module and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 hafte tak aap ek module seekhte hain. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. Ye 8 cheezon ka wo dhyan rakhta hai. 3 cheeze hain. The first one is called as Anganyasa. The second one is called as Hatha Vinyasa. The third one is called as Kumbhak Therapy. So in 9 weeks you learn this module of 3 steps. And then you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you will not get a magic pill. Koi ye magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap एक पेट्रोल की गाड़ी लेते हैं तो डीजल डालते हैं उसमें. वुड यू पुट डीजल इनटू अ पेट्रोल व्हीकल? नो, नॉट, नेवर. कॉमन सेंस, इट इज डिजाइन फॉर पेट्रोल. सो व्हेन योर बॉडी इज नॉट डिजाइन फॉर केमिकल मेडिसिन, वेयर डज दिस कॉमन सेंस गो? ये कॉमन सेंस कहां चला जाता है इस समय जब हम अपने शरीर को इस्तेमाल करते हैं? दैट इज व्हाई मोर मेडिसिन मोर डिजीज इन द लास्ट 50 इयर्स. एनफ एग्जांपल, इजंट इट? सो you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta apne aap ko. This is the only gadget which is self-corrective or it corrects itself. Ye khud ko theek karta. Aap mauka de isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important, wherever you invest your time, money, फोकस, दैट थिंग ग्रोज. आपने दवाइयों पे इन्वेस्ट किया पिछले 50 सालों में, कितनी बढ़ गई, वो आपको रूल करने लग गई. आप हेल्थ पे इन्वेस्ट कीजिए, जस्ट इन्वेस्ट इन हेल्थ एंड यू विल सी योर हेल्थ विल इंप्रूव. नॉट ओनली योर हेल्थ, द हेल्थ ऑफ नेक्स्ट जनरेशन विल इंप्रूव. सो इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट वी फोकस ऑन दिस ब्यूटिफुल सिस्टम दैट वी हैव बीन गिवन और गिफ्टेड विथ एंड transform our lives, make our lives better. So I'll stop here. Yahan pe main rukunga. So the team will take you forward. Team aapko aage batayenge.
Thank you so much for listening to Swamiji patiently. I would like to now invite Gauri ma'am to share her journey of Ashtang Chikitsa. Can we have Gauri ma'am on spotlight, please? Gauri ma'am, am I audible? How do you spell the name? G-A-U-R-I. Nobody by this time. Okay, so 1 minute. Pura naam kya hai? Sarita Jain ma'am, Gauri Bhattacharya. Okay, can we have Sarita Jain ma'am? Sarita Jain. Yeah, I have unmuted her. Okay. Am I audible? Yes, ma'am. Okay. Namaste to everybody. Yes. I would like to share some wonderful experience what I had had with Ashtang Chikitsa. I used to have very bad knee pain, very bad knee pain. I used to walk very little. Now I'm able to walk for continuously 1.5 hours to 2 hours. It's a fantastic change which has come into this. And my forehead, my T zone, everything was kafi. What do you say? It was. I'll tell you. I'm not getting the word. 1 second. It was kafi pigmented. Even my hands and all were pigmented. But with Ashtang Chikitsa, my pigmentation is totally gone. It is totally gone now. I don't have any pigmented skin. And many small things have happened very good with me. Like I'm getting a very sound sleep, which I was not getting earlier. And just the 6 hours of very sound sleep, and then I get up very fresh. And while doing Ashtang Chikitsa and after doing it, I feel very energetic. I feel very fresh the whole day. I don't feel like sleeping in the afternoon. I feel very energetic. And I'm not able to remember now what all, but many little things have happened with me. My stomach is very good. My system has become very good. I wait to do Ashtang Chikitsa. Like the day after I finish my routine work and all that, then I sit half an hour in the morning and half an hour in the evening, and I wait for doing it and like this. And even when the classes were going on, I used to wait for the next class or seeking. That's it. Thank you so much, Sarita ma'am, to share your journey of Ashtang Chikitsa. So I'm sure the participants have been inspired by her journey, where she couldn't walk, now she can walk for hours. Thank you so much. Yes. So now I would like to share the program details. So how many of us are waiting to know the program details? Just give me 2 minutes. I'll share the screen. So let us know about the Ashtang Chikitsa online program details now. So it's a guided program conducted online by trained Kumbhak mentors. Hamare vahan jo bhi hamare mentors hain, they are actually trained to take the online classes. So what are the program modules? Vata, Pitta, Kapha. So each duration is 21 days. So total it comes to 63 days. So what is the program overview? Duration is 9 plus 1, 10 weeks, 2 live classes in a week, 1 learning main class and 1 mentoring, that is the practice class. So what are the next steps?
pay the program fee, fill the participants' onboarding form. This would be required by a back-end guy to get the video recordings in place. So login credentials for the course access. Start your classes with M1, M2, and M3. So total classes, M1 module, 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, 21 days. M2 module, 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, 21 days. M3 module, 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, 21 days. So total classes, 18 learning classes plus 1 customization class. So total engagement is for 10 weeks. So batch 128 starts on 1st May 2023, Monday at 6 p.m. So mentor classes for module 1, mentor classes are on Thursdays. Module 2, we shift to Fridays. Module 3, we shift to Saturdays. So what is the class experience like? Live session, mentors watch participants, written instruction, session recordings. So what are the extras? Mental practices, unique diet perspective, simple detox, knowledge like no other. So look at the yearly expenses that that we might be spending to just manage your disease. Doctor fees, 6,000 to 12,000. Physiotherapy, 12,000 to 30,000. Medicines, 15 to 30K. Total of 33,000 to 72,000 per year, plus side effects of allopathic medicine. So before I share the program details, it's very important to know who this program is not for. So who is this program not for? Not for people who are looking for a magic pill and want results tomorrow. There is no quick fix in life. One has to understand that it is a long-drawn process and you have to work at the root cause to take the disease out of your system. This is not for those who are not ready to work on their body. This is not for people who are lazy and do not want to work on their human system. It's not for those who cannot invest 80 to 90 minutes every day on themselves. Not for those who are impatient. Not for those who are looking for some free treatment or just some steps. Ye free treatments aapko YouTube mein bahut sare mil jayenge. Par kya aapko usse benefit hoga? Bilkul nahi. You have to actually dedicatedly do something for yourself. Then only you get some result. So what all you get? Pran Shakti diagnosis for root cause determination. Weekly one main class of 60 to 90 minutes. Weekly one practice class of 60 to 90 minutes. Online course access for 6 months. Videos of all kriyas done in the class. Written instructions in English and Hindi. Hum log ka written instructions rehta hai English aur Hindi mein, taki mostly hamare participants ye do language ko cover karte hain so that they don't have any problems. Private WhatsApp group to ask doubts, questions, 6 days. Individual participant progress tracking, feedback. Therapy customization for each participant in the 10th week. Extended support for 30 days after the program is over. So let's see in a gist what all we get. Pran Shakti diagnosis for root cause determination. Weekly one main class and one practice class of 60 to 90 minutes each. Online course access for 6 months. Course dashboard. Videos of all kriyas done in the class. Written instructions. Private WhatsApp group to ask doubts, questions. 6 days.
individual participant progress tracking feedback, therapy customization for each participant in the 10th week, extended support for 30 days after the program is over. Program fee for Ashtang Chikitsa, 14,500. So special webinar pricing, because you've made the effort to come to the webinar, we have a special pricing for you. 6,500 only, valid till 29th April, 12:30, 10 weeks program, 19 classes. So that comes to 342 per class, plus all the 10 benefits. How to enroll? Pay the program fee, post the payment receipt in WhatsApp group, fill the participant onboarding form, join the class WhatsApp group, start attending classes to learn Ashtang Chikitsa. So these are the payment methods. It will be shared in the webinar group as well as in the chat. So let's look at our super team. Rachna Shimal Gothra, that's me. Shalini Bhagwat, the class manager. Ashwini Kumar, the manager IT. Mentors, Ranjana Swain, R.D. Gupta, Soni Chabaria, Aruna Narayan, Neena Rai, Suruchi Goel, Arundhati Digaukar, Meera Nanbal, Sushma Rastogi, Neha Upadhyay, our enrollment expert, Anil Chauhan, our WhatsApp admin, Himanshu Reddy, our technical or back-end support, Anita, our personal support. So this is about our program details. Now I would, let me just check if Swamiji has joined in. Okay. Just 2 minutes. Everybody, please write down your issues so that I can take this up when Swamiji joins in. Can we have the messages in the chat so that I can take them up one by one as soon as Swamiji joins in? Seems nobody has any questions, is it? Okay, I can see a few questions. Can you tell me if it's possible to cure rheumatic arthritis? Definitely, as I said earlier as well, any kind of autoimmune disorder is curable by Ashtang Chikitsa. To Hema ma'am, is this the course of teaching Ashtang Chikitsa? Ma'am, you have to join the course, Karthik Gill, sir. You have to join the course in order to learn Ashtang Chikitsa. Do we want to learn all Ashtang therapies? And after the course, can we diagnose and treat others? No, sir, you cannot do that because this is meant only and only for patients and for treatment. For you to do treatment, you require a vast knowledge. So you cannot start treating people just after the course is over. So let me see if this is this the course of teaching. I've already answered. Okay. So there are certain questions which once Swamiji joins in, we will share. Let me just check. He's yet to join. Hema C. Man, you want to speak to Swamiji?
You can speak once he joins in. Sriram, sir, which course to do to teach others, even if it means learning for a year? So right now we do not have any course like Train the Trainers. So you can leave your number with Neha. As soon as we start a course, we'll definitely inform you. No sound. Somebody is writing no sound. Please log out and log in. Suffering, Ritu ma'am, suffering from hypothyroidism, neck pain and headache. So thyroidism is not something that we are taking care of in our program. It can just be a byproduct that you will do the main program and your thyroid might also come back to normal, as we have seen in the participants earlier. But if you really need to do the thyroid program, it is run by our sister concern. So if you can write in the webinar group, you can attend that. For neck pain and headache, you can definitely join Ashtang Chikitsa. If there's any course-related question, I can take it up. In the meanwhile, before Swamiji joins in. Swamiji is joining just now. I just talked to him. Okay. People who have not written down their questions, you can definitely write it down. Swamiji has joined. Okay. So can we have him on spotlight, please? Okay. Thank you so much. Good evening, Swamiji, for joining us. So I'll just take up the questions one by one. Atharv, sir, neck, shoulder, and having severe migraine. China, mental. Okay. Haan, next question bhi bol dijiye. Is multiple sclerosis, both thorax and lumbar, curable or less painful? Multiple sclerosis. Okay, any other question? Ek aur question le lijiye. Okay, knee osteoarthritis, tailbone, area pain, dry throat, throat cuffing. Okay. So, all these questions are related to more so degeneration. ये जितने भी questions हैं ये degeneration के बारे में ज़्यादा हैं. एक The second one, when you say autoimmune disorder, तो immune response खराब होने की वजह से, अच्छा, degeneration, metabolic response खराब होने की वजह से, autoimmune disorder, immune response खराब होने की वजह से. The third factor is, when you say migraine, it is basically, the alignment of your system is not okay. That is why migraine happens on half portion of the body. And दोनों तरफ नहीं हो रहा ना, तो that means the alignment factor of your body or the metabolism is not fine. Metabolism का alignment भी ठीक नहीं. तो disalignment. अच्छा, so let's start with the first part. एक और factor है जो मैं आपको बताऊंगा. तीन चीजें बताई हैं, चौथी चीज भी मैं बता देता हूँ. When the movement in the body, किसी भी चीज़ का मूवमेंट ठीक नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल द मूवमेंट ऑफ फूड और द डाइजेशन प्रोसेस,
उसके बाद जो ब्लड में आपका फूड आएगा वो फिर मूव नहीं कर पा रहा आगे चल के। तो ऐसे लोगों को देर इज अ कॉन्सेप्ट इन आयुर्वेद विच इज कॉल्ड एज कफ वात प्रकृति, यानी आपके शरीर में यूटिलाइज नहीं हो रहा फूड ठीक से। तो उसमें क्या होता है, द मेटाबॉलिक हीट इज वेरी वेरी वीक, जिसे हम जठराग्नि कहते हैं ना, वो कम होता है। एंड बिकॉज द हीट इज वीक द जॉइंट्स बिकम स्टिफ। तो स्टिफनेस ऑफ जॉइंट जब आप कहते हो तो आप दो चीज देखिए, यूजुअली द स्टिफनेस हैपन्स मोर इन द कोल्ड सीजन, ठंडे सीजन में स्टिफनेस ज्यादा होता। सो इट हैज समथिंग टू रिलेटेड विथ योर बॉडी एबल टू प्रोड्यूस द राइट अमाउंट ऑफ हीट और नॉट। तो आपका शरीर ठीक से अंदर से हीट प्रोड्यूस कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। जिसे हम जठराग्नि भी कहते हैं, द ओवरऑल अम्ब्रेला इज कॉल्ड एज गार्ह पत्याग्नि। तो अब इन चीजों को जरा टैकल करते हैं। जस्ट लेट सी, कैन वी इंक्रीज मेटाबोलिज्म वन बाई वन? आई विल हैंडल द आंसर्स। हाउ कैन अ सोल्यूशन बी क्रिएटेड? एक सोल्यूशन कैसे क्रिएट किया जा सकता है, ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो क्या मेटाबॉलिज्म को आप इंप्रूव कर सकते हो? इज देयर अ मेडिसिन टू इंक्रीज मेटाबॉलिज्म? मुझे बताइए कौन सी मेडिसिन है जिससे आप मेटाबॉलिज्म इंप्रूव कर सकते हैं। एक्चुअली कोई भी मेडिसिन नहीं होता, ठीक है ना? पे अभी आई विल टॉक अबाउट पेन, राइट? आई विल टॉक अबाउट पेन। सो कैन यू इंक्रीज मेटाबॉलिक हीट? नो, there is no medicine to increase metabolism. Can you do it with exercise? Yes, to some extent. Exercise करके आप कुछ extent तक metabolic heat improve कर सकते हैं। मगर exercise करने में आप क्या करते हैं जिससे metabolic heat improve होती है? Should we look at that? क्या ये देखें कि exercise में क्या ऐसी चीज है जिससे metabolic heat improve होती है? क्यों कि आप जब भी exercise करते हैं you make effort, जोर लगाते हैं ना, जोर लगाते हैं। तो कैसे जोर लगाते हैं जरा देखें, व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ क्रिएटिंग बल और एफर्ट इन द बॉडी? देखें जरा, हाथ को मिला लीजिए, उंगलियों को फंसा लीजिए, खींचने की कोशिश कीजिए, पुल करो ना, एक्सपेरिमेंट करो, करो करो, पुल करके देखिए। हाउ डू यू मेक दिस एफर्ट? एफर्ट कैसे लगा रहे हैं? सांस रोक रहे हैं? पुश करके देखिए, जोर लगा के देखिए, पुश करते कैसे हैं? सांस रोकते हैं। वेट कैसे उठाते हैं? सांस रोकते हैं। जंप कैसे करते हैं? सांस रोकते हैं। तो वॉकिंग, जॉगिंग, योगा, जुम्बा, एरोबिक्स, आप जो भी करना चाहें, उसमें मेटाबॉलिज्म बढ़ कैसे रहा है जब आप एफर्ट लगा रहे हैं? एफर्ट कैसे लगा रहे हैं? सांस रोक रहे हैं उसके लिए। तो मेटाबॉलिज्म कैसे बढ़ रहा है? सांस रोकें तो मेटाबॉलिज्म बढ़ रहा है। तो कुंभक, इसे कहते हैं कुंभक, वन ऑफ द पिलर्स ऑफ कुंभक और वन ऑफ द वर्टिकल्स ऑफ कुंभक इज सांस को रोकना। तो आप एक्सरसाइज करोगे, कर पाओगे नहीं कर पाओगे तो डाउट है ना, क्या आपको जितना बोला जाएगा कर पाओगे? जरा नाक को घुटने से लगा के देखो, सारी जिंदगी का दर्द निकल के आ जाएगा। तो क्या कर पाएंगे? ज्यादा एक्सरसाइज करेंगे तो हार्ट अटैक आ जाएगा, मालूम है आपको? आपके ऑर्गन झेलने लायक तो है नहीं, ज्यादा जोर लगाएंगे तो गड़बड़ हो सकती है ना, ऑर्गन फेलियर हो सकता है। लेकिन धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे अगर कुंभक का, तो आप देखेंगे आपकी बॉडी में मेटाबॉलिक हीट भी बढ़ जाएगा, आपको बहुत ज्यादा एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है? बाद में चल के आप करो, आपके ऑर्गन मजबूत हो गए, मेटाबॉलिज्म ठीक हो गया, फिर आप जो मर्जी चाहो करो, आपको नुकसान नहीं होगा। तो मेटाबॉलिज्म बढ़ाने के लिए तो आपको कुंभक करना पड़ेगा, और कोई चारा नहीं है। मेडिसिन आपका मेटाबॉलिज्म नहीं बढ़ा सकते, केमिकल मेडिसिन खराब कर देंगे। अगर मेडिसिन लेना है सपोर्ट के लिए तो आयुर्वेद की तरफ में जाइए। पहली बात, बात समझ में आ गई। दूसरी बात, इम्यून रिस्पॉन्स। तो बहुत सारे ऐसी कंडीशन है विच वी नो बाय द नेम ऑफ रूमेटॉइड या मल्टीपल स्क्लेरोसिस या स्कोलियोसिस या इस तरीके की चीजें विच आर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। आपने ये नाम सुना होगा क्योंकि आपके दिमाग में डाला गया, आप जानते नहीं है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्या होता। कहने के लिए आपके शायद पूरी मेडिकल फ्रेटर्निटी भी नहीं जानती कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्यों होता है, किसी को नहीं मालूम कि ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता क्यों है, लेकिन बोल दिया जाता है। सॉल्यूशन है क्या? नहीं, सॉल्यूशन तो है नहीं। और सॉल्यूशन नहीं है
ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोल दिया गया, फिर क्या करेंगे? क्या इसको ठीक किया जा सकता? हाँ, इसको ठीक किया जा सकता है। आपके पेन फैक्टर या तकलीफ को हम बहुत हद तक कम कर सकते हैं। क्या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं? 100%, क्योंकि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हमेशा खराब होने वाली चीज है ही नहीं। ये तो आपने सोच लिया या जिसने बताया उसने सोच लिया। तो क्या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कंडीशन को हम ठीक कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल ठीक कर सकते। लेकिन आपको थोड़ा सा मैं यहां पे एक चीज कहानी सुनाने की कोशिश कर रहा हूं, आप इसको समझिए। आप लोग बहुत समझदार लोग, ठीक है? तो आप जरा इसको समझने की कोशिश कीजिए। ये इम्यून रिस्पॉन्स हमने बिगाड़ा कैसे? पहले तो ये समझते हैं, मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स बिगाड़ा कैसे, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करें। देखिए, आप क्या करते हैं लाइफ में वो आपकी मर्जी, आपकी फ्रीडम। लेकिन अगर आपको सही चीज मालूम होगी तो सही आप डिसीजन ले पाएंगे, ये तो जरूरी है। तो एक बात बताइए, जब आप कार्बोहाइड्रेट डालेंगे या फूड डालेंगे, भोजन डालेंगे, तो आपका इंसुलिन का रिस्पॉन्स होना चाहिए ना, है ना? थायरोक्सिन का रिस्पॉन्स होना चाहिए, सही? तो फूड डालने से ये बॉडी रिस्पॉन्स करता। तो आपको ये समझना पड़ेगा, आपका शरीर समझदार एंटिटी है, लाखों सालों से इसने कोई बीमारी क्रिएट नहीं की, ये पिछले 500 सालों में ज्यादा हो रहा है। तो आपके बॉडी का रिस्पॉन्स है, इसे हम मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स करते हैं। इंसुलिन निकालना, थायरोक्सिन निकालना, और इस तरीके के बहुत सारे और हॉर्मोन्स और एंजाइम्स होते हैं। तो जब आप नेचुरल फूड डालेंगे तो ये सब निकलेगा, बॉडी रिस्पॉन्ड करेगा। तो आपका बॉडी डिजाइन हुआ ही है इसके लिए। लेकिन आप एक केमिकल डालेंगे तो कैसे रिस्पॉन्ड करेगा आपका बॉडी, मुझे बताइए जरा, क्योंकि इसका डिजाइन ही नहीं है केमिकल को रिस्पॉन्ड करने का, तो कंफ्यूजन में आ जाता है। दूसरी चीज यह है कि इम्यून रिस्पॉन्स होता है, कोई अनजानी चीज आती है तो आपका इम्यून रिस्पॉन्स होता है। तो केमिकल डाला तो केमिकल क्या है, आपके बॉडी के लिए अनजानी चीज है, खतरा है। एक एक वायरस जाएगा, एक बैक्टीरिया जाएगा, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाएगा, एक केमिकल जाएगा, ये सारी चीजें खतरा है आपकी बॉडी के लिए। तो आपकी बॉडी क्या करेगी, खतरा समझ के अपने को बचाने के लिए इम्यून रिस्पॉन्स को बढ़ा देगी, है ना? खतरा जब तक बना रहेगा तब तक आपका इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ा रहेगा। अगर आप बार बार ऐसे काम करेंगे अपने शरीर के साथ में, तो आपका इम्यून रिस्पॉन्स कंफ्यूज हो जाएगा। तो बचपन से 2 किलो का बच्चा जो पैदा होता है उसको कितने सारे इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन करवाते हैं हम, कितनी दर्द की दवाइयां खाई होंगी आपने, कितनी और दवाइयां खाई होंगी आपने। तो ये सब खाके क्या आपने अपना इम्यून रिस्पॉन्स बिगाड़ा नहीं आज तक? बिगाड़ दिया ना, जिसे आप कहते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। तो अगर आप अपना इम्यून रिस्पॉन्स बिगाड़ दें और बोले ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हो गया, आप तो ठीक होता ही नहीं जी, क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है कि ठीक होता कैसे। तो मैं आपको एग्जांपल दूं, आप लोग कैमरा ऑफ करके मुझे ऐसा लग रहा ब्लैंक स्क्रीन से बात कर रहे हैं, कुछ समझना भी है तो भी तो स्क्रीन को कम से कम, मैं कैमरा तो चालू करो, शक्ल से बात तो करें, कुछ अच्छा लगेगा बात करने में। आपकी मर्जी है ना, आपको प्रोग्राम ज्वाइन करना है नहीं करना, क्या लाइफ में करना है, वो तो आपकी मर्जी है, मगर किसी शक्ल के साथ में कम से कम बात तो करें। कल होंगे नहीं होंगे, आज मिलने का मौका मिला, थोड़ी बात कर लेते। तो जब आप इम्यून रिस्पॉन्स आपका बॉडी कैसे देता है जरा देखें, आपका शरीर अपने को बचाने के लिए क्या क्या करता है जरा पता करें। आपको मालूम ही है ना, मालूम है, उधर देख नहीं रहे, मैं आपको दिखा देता हूं, बस इतनी सी बात है। आप लोग समझदार पहले से ही है, प्रॉब्लम ये है कि किसी और चक्कर में फंस गए। हाँ, तो मुझे बताइए, हॉरर मूवी देख रहे हैं, हॉरर मूवी देख रहे होंगे ना, मजा आता है ना देखने में, डरावना सीन आता है तो क्या करते हैं मालूम है आपको, क्या होता है? वो आंखों को थोड़ा नीचे दबा के चुपके से एक विंडो से देखेंगे और क्या करेंगे, अंदर क्या होगा, सांस थोड़ी रोक लेते हैं। मालूम है आपको, जब भी डर जाते हैं तो आपकी सांस रुक जाती है ना, रुकती है कि नहीं रुकती? नहीं रुकती तो मैं बहुत एग्जांपल दूंगा आपको, बहुत एग्जांपल दूंगा। आप बचाते कैसे अपने आपको, किसी ने आपको मुक्का मारने की कोशिश की, हाउ डू यू प्रोटेक्ट योरसेल्फ, कैसे बचाते हैं अपने आपको मुझे बताइए, नहीं तो ट्राई करके देखो, सामने वाले को बोलो जरा जोर से मारना है, देखो आप क्या करते हैं। आप सांस रोक के टाइट कर लोगे अपने बदन को, हाँ या ना? आप सांस रोक के अपने शरीर को टाइट करोगे ना, पॉइंट क्या पकड़ना है, सांस रोक के बचा रहे हैं और एग्जांपल दूं,
और एग्जांपल देता हूं मैं आपको, ठीक है, अगर आप एक बस में ट्रेवल कर रहे हैं और रोड बहुत खराब है, आपने क्या किया, वो जो एक खंभा पकड़ लिया, रोड बस ऐसे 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 हिल रही है, तो आप खंभे को तेज पकड़ेंगे या धीरे पकड़ेंगे? तेज पकड़ लेंगे ना, और शरीर को टाइट कर लेंगे, पीछे क्या करेंगे, सांस रोक के करेंगे सांस रोक के करेंगे। और एग्जांपल देता हूं मैं, बता रहा हूं आप लोग बहुत समझदार लोग, गलत जगह पे देख रहे हो। सबसे मूर्ख प्रजाति दुनिया में ना फिरंगी हैं, गोरे हैं, आप उनके चक्कर में फंस गए, आप अपने, आपके बाप दादा समझदार थे, आप उनको हटा के आप तो अपने फिरंगियों के चक्कर में पड़ गए। अच्छा, कोई भी चीज आपके सांसों के थ्रू ऐसा सांस में गया जो कि ठीक नहीं है, तो छींक मारेंगे ना, छींक मार के निकालेंगे, हाँ या ना? आपको मालूम है छींक मारने से पहले सांस रोकते हैं? अगली बार ट्राई करके देखना, छींक मारने के बिना सांस रोक नहीं मार पाएंगे, सांस रोक के ही छींक मारेंगे। उल्टी करेंगे तो कैसे करेंगे, उल्टी करेंगे तो कैसे करेंगे, पहले सांस रुकती है उसके बाद ही उल्टी कर पाएंगे। आपका शरीर अपने को बचाता कैसे है, हमेशा पहला उसका रिएक्शन क्या होता है, सांस को रोकना। इसी को आप सीधा सीधा इम्यून स्ट्रेंथ के साथ में जोड़ सकते हैं। कैसे, वो भी एग्जांपल देता हूं, वो भी एग्जांपल देता हूं मैं आपको। खड़े हो जाइए दोनों पांव को जोड़ के, है ना, बाद में करिएगा, अभी नहीं करना, अभी पहले सुन लीजिए, और किसी को बोलिए कि आपको धक्का देके गिरा दें। इम्यूनिटी वही होती है जो वापस खड़े होने की कोशिश करती है, और बाहर से धक्का रिस्क है कि नहीं है? आप वापस अपनी जगह पे अड़े कैसे रहेंगे बताइए मुझे, सांस रोक के टिके रहेंगे या नहीं? इम्यूनिटी इज द कैपेबिलिटी ऑफ योर ब्रेथ होल्ड। क्या आपको इम्यूनिटी को दुरुस्त करना है, अच्छा करना है, तो अपनी ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी को बढ़ाना पड़ेगा। क्या कोई और चारा है, कोई दवाई खा के इम्यूनिटी बढ़ जाती है? ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी तो भोजन खा के नहीं बढ़ती जी, आप ट्राई करके देखो, एक दिन कुछ खाना खा के अच्छा खाला खासा खा, अच्छा भला है, जिसको कहते हैं हेल्दी खाना खा के मैराथन दौड़ के देखना जरा, दौड़ पाएंगे क्या? तो आपके शरीर की शक्ति जो है भोजन से वापस नहीं आती, अगर वो चली गई। अच्छा भोजन सपोर्ट हो सकता है, दवाइयां सपोर्ट, दवाई से आपकी शरीर की शक्ति वापस नहीं आती, चाहे वो केमिकल दवाई तो आपका सत्यानाश कर ही रही है, मगर आयुर्वेदिक दवाई से भी आपके शरीर की शक्ति वापस नहीं आएगी। तो ये जो कुंभक है जो मैं बता रहा हूं, ये क्या है, ये आयुर्वेद का एक ऐसा हिस्सा है जो लुप्त हो गया, खत्म हो गया, क्योंकि समझ ही नहीं आया लोगों को इसके बारे में, आगे नहीं ले जा पाए इसको। तो ये आपके वात पित्त कफ को कंट्रोल करने का प्रैक्टिकल तरीका है। दवाइयां जो है सबसे वीक तरीका है, आयुर्वेद में जड़ी बूटियां जो है ना वो 2% हिस्सा ही है, बाकी तो नहीं, काफी हद तक आयुर्वेद हम खो चुके। तो दवाई खा के ठीक होना सबसे कमजोर तरीका है ठीक होने का। सबसे स्ट्रांग तरीका ठीक होने का क्या है, कुंभक करके ठीक होना, ये सबसे स्ट्रांग तरीका है। तो अपने को, अपने शरीर की शक्तियों को वापस लाना सबसे पहली जिम्मेदारी, बाकी आप कुछ भी करवाओ। देखो सर्जरी भी आयुर्वेद का हिस्सा है, एलोपैथी का हिस्सा नहीं है सर्जरी, वो तो एलोपैथी ने खा लिया, उसको हजम कर लिया, ठीक है। डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी का हिस्सा है, एलोपैथी का हिस्सा नहीं है। एलोपैथी का क्या हिस्सा है, केवल पेट्रोकेमिकल मेडिसिन, पेट्रोलियम का वेस्ट प्रोडक्ट से मेडिसिन बनाना केवल एलोपैथी का हिस्सा है। तो आप अपने शरीर की शक्ति को वापस करें, क्योंकि ठीक तो आपको शरीर ही करेगा, बाकी और कोई चीज ठीक नहीं कर सकती आप। तो अपने शरीर की शक्तियों को वापस लाना, इम्यूनिटी को ठीक करना, मेटाबॉलिक हीट को बढ़ाना, ये आपका वात को कम करना, पित्त को कंट्रोल करना, ये इन विकारों को कंट्रोल करना, ये कुंभक का हिस्सा है, प्रैक्टिकल और बहुत स्ट्रांग हिस्सा है। एक झटके में आप कंट्रोल कर सकते हैं, और दवाई खाएंगे 6 महीने, साल भर, 2 साल, और ज्यादातर केसेस ऐसे भी होंगे जो कभी भी ठीक नहीं होंगे दवाई खाने से। तो अगर आपको दवाई चूज करनी है तो आयुर्वेद की तरफ में जाइए, और अगर ठीक होना है तो अपने शरीर की तरफ में जाइए। सपोर्ट चाहिए तो आयुर्वेद की तरफ में जाइए, मगर ट्रीटमेंट चाहिए तो अपने शरीर कुंभक की तरफ में जाना पड़ेगा आपको, है ना। ये बात आपको समझ आ रही है कि नहीं आ रही, कितना सिंपल है,
कितना सिंपल है, पढ़े लिखे लोग ज्यादा समझदार नहीं होते, तो आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, अच्छा किया है, ये पूरा का पूरा शरीर कैसे काम करता है नहीं पढ़ा, अच्छा किया, नहीं तो कभी ठीक ही नहीं कर पाते, है ना। तो इसको प्लीज, आप लोगों के पूर्वज बहुत समझदार थे, आप लोग भी समझदार हैं, केवल अलग जगह देख रहे हैं, अपने शरीर की तरफ में देखिए, ये जिम्मेदारी रखिए, इंडिपेंडेंट रहें, जब तक जिए तब तक इंडिपेंडेंट रहें, किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहना। दर्द के बारे में बात करते हैं थोड़ा, अलाइनमेंट, इसके पहले अलाइनमेंट मैं बता दूं, माइग्रेन हमेशा आप देखेंगे किसी भी माइग्रेन का जो व्यक्ति है ना, वो हमेशा एक लय में कोई काम नहीं करता, वो हमेशा उसका दिमाग कूदेगा इधर से उधर, उधर से उधर, इधर से उधर, उधर से उधर, ज्यादातर लोगों के साथ में हो ही रहा है, क्योंकि हमने वो लयबद्ध काम जो है ना वो सब छोड़ दिया, है ना। सब कुछ आजकल पैकेज आता है, मार्केट से खरीद के ले आते हैं, आप कुछ भी ऐसा काम नहीं करते जिसमें काफी देर तक आप अपना ध्यान बंधा के रखें, तो उसके कारण क्या हो रहा है, आपके बॉडी का किसी भी तरीके का अलाइनमेंट बिगड़ रहा है। तीन बेसिक अलाइनमेंट बता देता हूं, इससे भी ज्यादा है, मगर क्या यूनिवर्सिटी क्लास तो नहीं है ना, कितना पढ़ाएंगे आपका, कुंभक को ही समझना होगा तो 100 साल लग जाते हैं, फिर भी पूरा नहीं होगा, ये इतना बड़ा आयाम है। तो तीन अलाइनमेंट बेसिकली समझिए, आपके शरीर के अंदर तीन ज्वाइंट हैं, तीन ज्वाइंट कहां कहां पे, एक छाती का ज्वाइंट है, मिडिल ऑफ चेस्ट, आप देखेंगे छोटी सी हड्डी निकली हुई है थोड़ा सा नीचे की तरफ में, वो छाती का ज्वाइंट है। दूसरा ज्वाइंट क्या है, नाभि, एक ज्वाइंट है आपका, देखिए बच्चा भी मां के गर्भ में नाभि से जुड़ा होता है, फिर वो नाभि की नाल जो है वो काट ली जाती है, ये टूट जाती है। दूसरा ज्वाइंट क्या है, दूसरा ज्वाइंट है नाभि का ज्वाइंट, और तीसरा ज्वाइंट क्या है, जहां से दो पांव आपके अलग होते हैं, या फिर पांव का स्ट्रेंथ जहां से आता है, तो जांघ के अंदर का हिस्सा, जो पहलवान ठोकते हैं ना जिस चीज को, जांघों को ठोकते हैं ना पहलवान, तो उससे आपके पांव की शक्ति आती है, वो पीछे जाके ज्वाइंट होता है, ठीक है। इनको क्या कहते हैं, नाभि कौड़ी, छाती का कौड़ी हो गया, नाभि हो गया, और जांघों का नले हो गया, नले। तो पहलवान लोग ये जानते थे कि जब भी पहलवानी करेंगे, शरीर को गलत इस्तेमाल करेंगे, ये तीन अलाइनमेंट बिगड़ जाएगा, ये तीन अलाइनमेंट बिगड़ेगा, तो उनके पास तरीका होता था इन तीन अलाइनमेंट को ठीक करने का। अभी भी गांव में जाएंगे तो कहेंगे धरण हो गया, पेट खराब होगा तो कहेंगे धरण हो गया, ठीक है। अभी आपको मालूम नहीं है, दूसरा पार्ट खो गया, अगर आपको छाती से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही, कोरोना में ये बहुत हुआ, मगर किसी ने नोटिस ही नहीं किया, किसी को मालूम ही नहीं इसके बारे में, क्योंकि साइंस के नाम पे आपको जितना ठगा जा रहा है ना, हाँ, हर चीज के सामने साइंस लगा देते हैं और फिर ठग लेते हैं, आप सोचते हो साइंस तो अच्छी चीज, अरे साइंस हमने, हमारी चीज, हमने दिया है दुनिया को साइंस, आप ये भी नहीं समझ पा रहे, ये भारतीय मानुषी का उपज है साइंस, साइंस, मैथमेटिक्स, एस्ट्रोनॉमी, ये सब। तो नाभि कौड़ी और नले, धरण ठीक करने के तरीके गांव में बूढ़े बुजुर्गों को मालूम ही होता था पहले। कोरोना पीरियड में ज्यादातर लोगों के साथ में क्या हुआ कि उनकी कौड़ी हिल गई, ये छाती का मिडिल हिस्सा, थोड़ा नीचे देखेंगे तो हड्डी निकली हुई है छोटी सी, ये खिसकने से आपको सांस में प्रॉब्लम आएगी। सांस की कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको आती है तो इसका मतलब आपकी वो कौड़ी खिसक चुकी, आपको वो पता भी नहीं चलेगा। और कई बारी सांस की प्रॉब्लम की वजह से, उसको ठीक ना करने की वजह से, बहुत गलत सिचुएशन भी आ सकती है। तीसरी चीज आ गई नले, नले तो सबका ही बिगड़ा हुआ है आज के टाइम पे, सबको घुटने की प्रॉब्लम आ रही है कि नहीं आ रही, कितने लोगों को घुटने की, सबको घुटने की प्रॉब्लम आ रही है, और आपको सोचना पड़ेगा, घुटना खराब होता है तो क्या करना पड़ता है, घुटने बदलवाने पड़ते हैं, लीवर खराब होता है लीवर बदलवा लो, किडनी खराब होता है किडनी बदलवा लो, हार्ट खराब होता है हार्ट बदलवा लो, ठीक तो कुछ भी नहीं करेंगे, आप ऐसा क्यों नहीं सोचते, बदलवाने का मतलब ठीक तो कुछ भी नहीं कर सकते। तो घुटने क्यों खराब हो रहे, क्योंकि नले बिगड़, नलों में स्ट्रेंथ नहीं आ रहा, जिसकी वजह से मेटाबॉलिज्म वीक हो गया, रीजनरेशन नहीं हो रहा, ठीक है, इम्यून रिस्पॉन्स हो गया खराब, तो क्या हो रहा है, इन्फ्लेमेशन हो रहा है बॉडी में, बॉडी में टॉक्सिन्स ज्यादा बन रहे हैं, डिटॉक्स ठीक नहीं हो रहा, ठीक है। तीसरी चीज क्या हो गई, अब जाके अगर आपके नले बिगड़ गए तो घुटने तो खराब, उनको कोई नहीं रोक सकता। कोई एक इंसान का एग्जाम्पल दे दीजिए दुनिया में जो दवाई खाके जिसके घुटने ठीक हो गए हों,
एक एग्जाम्पल बताइए दुनिया में जो दवाई खा के डायबिटीज ठीक है वो हो गई हो, ब्लड प्रेशर हार्ट डिजीज ठीक हो गया हो हमेशा के लिए, फिर दवाई खाने की जरूरत नहीं पड़ी हो। शरीर का पानी निकाल दोगे तो वैसे ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, कम क्या होगा आपका हार्ट कोलैप्स हो जाएगा। हार्ट डिजीज हैज बिकम नंबर वन कॉज ऑफ डेथ, क्योंकि जो दवाई खा रहे हो उसकी वजह से हो रहा है, किडनी खराब हो रहे हैं डायबिटीज की दवाई की वजह से, न्यूरोपैथी रेटिनोपैथी हो रहा, ये शुगर की वजह से नहीं हो रहा। क्योंकि शुगर तो अगर आपके शरीर में बढ़ेगा, ब्लड में खराब शुगर बढ़ेगा तो शरीर क्या करेगा, प्यास लगाएगा, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन बहुमूत्र करवा के निकाल देगा, मगर आप दवाई खा के उसके बाहर नहीं निकलने देंगे। जब आप मेटफॉर्मिन, हाँ, ग्लिबेनक्लमाइड, ग्लैकलाजाइड, रोसिग्लिटाजोन, पायोग्लिटाजोन, अकारबोस, नाम देखो कितना रखते हैं, ठीक तो करते नहीं, तो इतना ये सब खाते हैं तो शुगर जो आपकी ब्लड में कम आ जाता है, कहां जाता है वो, कान से निकलता है, नाक से निकलता है, कहां से निकलता है वो, आपके ऑर्गन में जाता है, किडनी में जाता है, आपके लिवर में जाता है, आपके हार्ट में जाता है, और वो फेल होते हैं। तो आपको सोचना पड़ेगा, अपनी बुद्धि से काम लीजिए, आप लोग सब बुद्धिमान है, प्रॉब्लम ये है कि थोड़ी पढ़ लिख गए हैं, पढ़े लिखे लोग बुद्धिमान नहीं होते, अपनी बुद्धि से काम लें और देखें अपने शरीर की तरफ में, आपका शरीर सबसे बढ़िया डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट है, वो आपको हमेशा इंडिकेट करता है मुझे अच्छा लग रहा है, खराब लग रहा है, क्या खाना है क्या नहीं खाना, आपका शरीर बोलता है, कोई डॉक्टर बताता है आपको, मुझे दर्द हो रहा है, दर्द नापने की कोई इंस्ट्रूमेंट है बता दीजिए, कितना दर्द हो रहा है कोई जान सकता है, कोई नहीं जान सकता। दर्द के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, दर्द हमेशा दो तीन कारण से होता है जिसमें मैं कुछ पहले बता चुका हूं। अगर आपके मसल में डीजेनरेशन होगा या इन्फ्लेमेशन होगा तो नसें जो मसल में फंसी हुई है उनमें दर्द होगा, वो दबेंगी और उनमें दर्द होगा, पहली बात। तो मसल अगर ठीक नहीं है आपके शरीर में तो एक कारण ये है कि नसों में दबावट के कारण, दबाव के कारण या खिंचने के कारण दर्द होता है, चाहे वो रीढ़ की हड्डी में हो जब आपके स्लिप डिस्क होता है, या रीढ़ की हड्डी में कोई नस जब दब रही होगी तो उस तरफ का शरीर जो है वो दर्द करेगा, ठीक है, कोई दबने की वजह से। दबाव कैसे आता है, दबाव आपके शरीर में कहीं भी आएगा तो कैसे आएगा, आपके शरीर में जो दबाव आता है इसे कहते हैं व्यान वायु के कारण दबाव आता है। ये व्यान वायु क्या है प्रैक्टिकली बता रहा हूं, ध्यान से सुनिए, प्रैक्टिकली बता रहा हूं, ध्यान से सुनिए, ये व्यान वायु क्या होता है समझने की कोशिश कीजिए, मैं अब आपको आपकी सांसों की तरफ में लेके आ रहा हूं। तो अगर आप सांस खूब अच्छे से खींचें और उसके चार गुना ज्यादा रोकें, सपोज कीजिए आपने 10 सेकंड तक सांस खींची और 40 सेकंड तक रोका, उसके बाद अगर आप 20 सेकंड का एक्सहेलेशन बिना मुश्किल के कर सकें तब आपकी व्यान शक्ति अच्छी है। आप सभी में से किसी का भी वो नहीं हो पाएगा, ट्राई करके देखो, है ना, फ्री टाइम में एक्सपेरिमेंट करके देखो अपने ऊपर, चार गुना जितना आपने सांस लिया, जितना यूनिट सांस लिया उसे चार गुना ज्यादा रोकिए और दो गुना ज्यादा एक्सहेल करने की कोशिश करें, अगर उसमें डिफिकल्टी नहीं होती है आपकी तब आपकी व्यान शक्ति अच्छी है। तो व्यान शक्ति अगर आपकी अच्छी नहीं होगी तो आपके शरीर में ब्लड प्रेशर, जिसे आप कहते हैं देयर इज नो नथिंग कॉल्ड ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर जैसी कोई चीज होती नहीं है, साइंस ने गलत प्रूव कर चुके हैं, साइंस जो कटिंग एज साइंस है ना गलत प्रूव कर चुका है, ब्लड का कोई प्रेशर नहीं होता। फ्लूइड डायनेमिक्स में एक थ्योरम है बर्नौलीज प्रिंसिपल, वो कहता है लैमिनर फ्लो के नॉट एक्सर्ट अ वर्टिकल प्रेशर, पढ़ लीजिए, सातवीं आठवीं या नौवीं क्लास में होता है तो आप गूगल करके पढ़ लीजिए बर्नौलीज प्रिंसिपल। इस हिसाब से ब्लड का कोई प्रेशर होता ही नहीं है, ये क्या होता है, ये व्यान वायु होता है या व्यान पक्ष होता है आपके शरीर का। तो रीढ़ की हड्डी का स्ट्रेंथ भी जो होता है ना, आप स्लिप डिस्क का तो ऑपरेशन करवा देंगे मगर दूसरी जगह हो जाएगा, फ्रोजन शोल्डर एक जगह का ऑपरेशन करवाया दूसरी जगह हो जाएगा, पर ऑपरेशन कोई इलाज नहीं होता, ऑपरेशन मैनेजमेंट होता है, बहुत तकलीफ हो रही है तो उस समय मैनेज करने के लिए आप करवा सकते हैं बट वो इलाज नहीं, ठीक है ना। व्यान शक्ति ऑपरेशन से नहीं बढ़ती, व्यान शक्ति बढ़ा लीजिए, स्लिप डिस्क आपका नहीं होगा क्योंकि आपकी रीढ़ की हड्डी की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, आपके जॉइंट की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, आपके मसल के अंदर जो ये ऑस्मोटिक प्रेशर है वो ठीक हो जाएगा, आपके नर्व दबना जो है वो बंद हो जाएगा। कोई अगर बहुत डिफॉर्मिटी हो गई है
किसी कारण, किसी एक्सीडेंट की वजह से या मचक से कोई जगह अगर टूट गई है, हिल गई है, अलग अलग हो गई है, उस समय ऑपरेट करा के उसको सीधा किया जा सकता, बस वो इलाज नहीं है। इलाज क्या है? आपके अपने शरीर को होल्ड करने की स्ट्रेंथ, उस जॉइंट को होल्ड करने की स्ट्रेंथ, रीजनरेट करने की स्ट्रेंथ, इम्यूनिटी की स्ट्रेंथ, ये अगर आप ठीक करेंगे तो इलाज होगा। तो व्यान पक्ष को इसीलिए हम क्या कहते हैं, एक्सहेलेशन फास्ट अभी नहीं करेंगे, पहले अपने एक्सहेलेशन पे कंट्रोल लेके आए। यही हम अपने मॉड्यूल में, अपने प्रोग्राम में यही आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाते हैं। आपको कपालभाती नहीं करना, 6 महीने के लिए बंद, 6 महीने बाद में आप करें जब आपकी व्यान शक्ति बढ़ जाए। तो आप पहले एक्सहेलेशन पे कंट्रोल लेके आओ ताकि आपका जॉइंट का स्ट्रेंथ बढ़े, आपका स्केलेटल स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ बढ़े, आपके ऑस्मोटिक प्रेशर्स ठीक हों बॉडी में अलग अलग जगह पे। आप देखेंगे आपको ब्लड प्रेशर, जिसे आप ब्लड प्रेशर कहते हो, उसमें भी राहत मिल जाएगी या उसका नुकसान होगा ही नहीं। हम हार्ट का और ब्लड प्रेशर का प्रोग्राम करते हैं, हम कहते हैं कुंभक करो, हार्ट अटैक से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है? और ऐसा हमारे पास एग्जाम्पल है, पता भी नहीं चला हार्ट अटैक आया, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉडी में, बॉडी झेल गया। कितने भी हार्ट अटैक आए आपका बॉडी झेल जाएगा, दवाई खा के कंट्रोल करेंगे तो फिर 3 के बाद मुश्किल है। आजकल तो 3रे में ही मुश्किल है, 2रे में ही मुश्किल हो रहा है। कुंभक करेंगे तो उससे भी बच जाएंगे। तो वो व्यान पक्ष आपको ठीक करना है, इसलिए हम व्यान क्रिया कुंभक एज अ पार्ट ऑफ द प्रोग्राम करवाते हैं। अंग न्यासा हठ विन्यासा कुंभक थेरेपी। कुंभक थेरेपी में 3 चीज करवाते हैं, लास्ट पार्ट क्या, व्यान क्रिया कुंभक। ये आपका स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ को ठीक करेगा, ये आपके मसल के जो फुलावट होती है ना, कभी मसल सूख जाते हैं नहीं बन पा रहे, उसकी जो फुलावट है, उसकी स्ट्रक्चर है, उसको ठीक करेगा। तो दबावट नहीं आएगी, दबाव नहीं आएगा आपके नसों में, लेकिन ये टाइम लेगा, ये गोली नहीं है आधे घंटे बाद। देखो एलोपैथी में एक ही दवाई है, वो दर्द की दवाई है, और कोई दवाई काम नहीं करती। इन्फेक्शन हटा दो, इन्फेक्शन में तो कुछ भी काम कर जाएगा, एलोपैथी क्यों लेना, काढ़ा भी काम करता, मगर और कोई दवाई काम नहीं करती एलोपैथी में, केवल एक दवाई काम करती है, क्या, दर्द की दवाई। और वो भी कैसे काम करती है, प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर्स होते हैं वो सारे के सारे, वो क्या क्या करते हैं आपके बॉडी में, क्या करते हैं, वो रीजेनरेशन फैक्टर क्रिएट करते हैं। तो आपने प्रोस्टाग्लैंडिन रोक दिया तो क्या किया, रीजेनरेशन खराब कर दिया। दूसरी चीज क्या करते हैं वो, फीमेल में कंसेप्शन को करते हैं, यानी गर्भधारण करवाते हैं। कितने लेडीज का गर्भधारण की मुश्किल आ गई ना, दर्द की दवाई खाओ और आगे चल के 20 साल के बाद बच्चे ही पैदा नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज क्या करता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलेट करता है प्रोस्टाग्लैंडिन, उसको आप रोक रहे हैं तो मेंस्ट्रुअल साइकिल खराब हो रही है फीमेल में। तीसरी चीज क्या करती है प्रोस्टाग्लैंडिन, क्या करता है, डिलीवरी में मदद करता है। 60% लेडीज का सी सेक्शन होता, डिलीवरी नहीं हो पा रहा ठीक से, तो आपको कनेक्ट करना पड़ेगा दर्द, केवल वो केमिकल खाके प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिट करके अगर आप दर्द को कम करना चाहते हैं तो आपके बॉडी में तो नुकसान होगा ही होगा। लेकिन एक और पक्ष मैं आपको बताता हूं, आप ये सब रोक तो नहीं सकते ना, खराब भोजन तो रोक नहीं सकते, वो तो आपको खाना ही पड़ेगा जो अवेलेबल है, एनवायरमेंट उसी में जीना पड़ेगा, सरकार ने कुछ लागू कर दिया नियम तो पालन करना पड़ेगा, वैक्सीन भी ठुकवाना पड़ेगा, लेना पड़ेगा और दवाइयां भी खानी पड़ेगी, घर वाले नहीं तो जबरदस्ती कर देंगे। तो अपने को अगर झेलने लायक इन सब चीजों से बना दें तो आपको नुकसान कम होगा। तो ऐसे में अपना रेजिलियंस, सहन शक्ति को आपको बढ़ाना जरूरी है। सहन शक्ति कैसे बढ़ाते हैं, वंस अगेन लास्ट पार्ट में ले रहा हूं, वंस अगेन आप वेट उठा के देखिए आप अपनी सहन शक्ति को कैसे बढ़ाते हैं। वेट उठाएंगे तो सांस को रोकते हैं उस वेट को उठाने के लिए, ये जो आपने सांस को रोका वेट को उठाने के लिए, यही आपके शरीर का सहन शक्ति है। क्या ये ज्यादा है या कम है, सांस रोकने की क्षमता आपकी ज्यादा है या कम है, ये आपको देखना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। टॉलरेंस आपको बढ़ाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा अपना, तो टॉलरेंस भी बढ़ा देंगे तो आपको नुकसान कम होगा। आप नहीं हटा पाएंगे इन सब चीजों को, आप मान के चलिए एनवायरमेंट आज ठीक करना शुरू करें 200 साल 300 साल लग जाएगा, खराब एनवायरमेंट तो आपको जीना ही पड़ेगा ना, तो अपना टॉलरेंस बढ़ा दीजिए इस गलत चीजों के प्रति, वो भी कुंभक से ही होगा, और कोई तरीका है नहीं। नहीं तो आप दुनिया में घूम के आइए फिर हम आपको कुंभक सिखाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन,
Uma Sejpal ma'am says fibromyalgia with severe spondylosis. देखो ये दोनों के बारे में बात किया मैंने. फाइब्रोमाइल्जिया का मतलब क्या होता है कि मसल जो है ना वहां पे प्रॉब्लम है, रीजेनरेशन नहीं है, सूख रहा है मसल या इन्फ्लेमेशन. तो मसल की डिजीज में दो ही चीजें हो सकती है ना, या तो रीजेनरेशन नहीं हो रहा या तो इन्फ्लेमेशन है, दो ही चीज हो सकती है. अच्छा रीजेनरेशन तो कोई दवाई बढ़ाती नहीं, इन्फ्लेमेशन अगर आप वहां पे अगर इन्फ्लेमेशन सूजन है, लालीपना है, वहां पे थोड़ा ठंडी पट्टी डालेंगे तो कम हो जाता है. लेकिन मेटाबॉलिक आपका रिस्पांस आपकी बॉडी का ठीक नहीं है तो हमेशा टॉक्सिन प्रोड्यूस होगा आपके बॉडी में. तो आप थोड़े समय के लिए तो आपको आराम मिल जाएगा मगर वो फिर इन्फ्लेमेशन हो जाएगा. तो ये ठीक अगर आपको करना है तो फाइब्रोमाइल्जिया को ठीक करना है तो रीजनरेशन बढ़ाना पड़ेगा और अपना मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स बढ़ाना पड़ेगा, ये तो करना ही पड़ेगा आपको. दूसरी चीज है वहां पे जो प्रेशर ग्रेडियंट बन रहा है जिसकी वजह से अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर होता है मसल का, उसको तो ठीक करना ही पड़ेगा. ये दो चीज तो करनी पड़ेगी आपको भाई. दर्द को कम करके फाइब्रोमाइल्जिया थोड़ा ठीक हो जाएगा, है ना. थोड़ा सपोर्ट कर सकते हैं, ठंडी पट्टी लगा लें वहां पे आधे घंटे के लिए रखें, थोड़ा बर्फ लगाएं, इनसे भी कम हो जाता है अगर सूजन है तो. अगर ड्राइनेस है तो कुछ तेल के मालिश करेंगे, गर्म तेल लगाएंगे तो उससे भी आराम मिल जाएगा, ठीक है. लेकिन वो आराम मिलेगा ठीक तो होगा नहीं. तो आराम मिलेगा के चक्कर में ही सारी मतलब जैसे कहते हैं ना ऑनलाइन जनता घूमे जा रही. सारे आराम मिलने के तरीके आपको YouTube और Google में तो मालूम ही है ना, आप तो बहुत ज्ञानी वैसे ही हैं, है ना. ये सब देख देख के इतने ज्ञानी तो वैसे ही हैं, मतलब शायद आपको आप लोगों को ज्यादा मालूम होगा इन सब चीजों के बारे में. बट ये सॉल्यूशन नहीं है, ये आप समझने की कोशिश कीजिए. थोड़ा आराम मिल जाता है अच्छी बात है. कोई चीज लगा दी, चलो किसी ने बोला ये लेप लगा दो, दूसरा लेप लगा दो, तीसरा लेप लगा दो, वो ट्रीटमेंट नहीं है. थोड़ा आराम मिल जाएगा आपको. क्या नहीं करना चाहिए, बिल्कुल कीजिए, जो मर्जी आए कीजिए, जो आपको सूट करता है वो करो, बट ट्रीटमेंट तो करो. बताने की कोशिश मैं क्या कर रहा हूं, अपना इलाज तो करवा लें, बाकी जो मर्जी आए करें. बहुत दर्द हो तो दर्द की दवाई ले लीजिए, इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है. मगर क्या आपकी परेशानी खत्म हो जाएगी इसकी वजह से, ये तो आपको सोचना पड़ेगा. तो आप जो मर्जी कीजिए, अगर तकलीफ हो रही है थोड़ा आराम देने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, बट यू मस्ट गो टूवर्ड्स ट्रीटमेंट. अपने शरीर को ठीक करने की तरफ तो जाइए, और शरीर तो खुद को ही ठीक कर सकता है, और कोई भी ठीक नहीं कर सकता इसको. इसके ठीक करने का तरीका यही है, इसका मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स अच्छा कीजिए, इसका इम्यून रिस्पॉन्स अच्छा कीजिए, है ना. इसका जैसे मैंने बताया व्यान पक्ष को इम्प्रूव करें. तो और भी बता सकता हूं मैं इसके बारे में, मगर बता के भी क्या होगा, गूगल सर में भर लीजिए फिर भी फायदा नहीं होने का. काम करेंगे फायदा होगा, है ना, शरीर पे ठीक से काम करेंगे फायदा होगा. तो मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स तो बढ़ाना ही पड़ेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, कुंभक तो करना ही पड़ेगा. कुंभक कीजिए, नहीं तो अपने हिसाब से कीजिए. थोड़ा एक्सरसाइज कर लो, थोड़ा कुछ सपोर्ट ले लो, उस तरीके से भी स्लोली स्लोली कम से कम इंप्रूव कर सकते हैं आप अपने आपको. कुंभक करेंगे तो बहुत फास्ट इंप्रूव करके ठीक कर सकते हैं आप. नेक्स्ट, और इसके आईटिस जब भी आप बोलते हैं ना, स्पॉन्डिलाइटिस और लॉसिस जब भी आप बोल रहे हैं, आईटिस बोले इन्फ्लेमेशन की बात कर, इन्फ्लेमेशन ऐसे मान के चलते हैं. इन्फ्लेमेशन में आपको फिर इन्फ्लेमेशन समझाता हूं, क्योंकि अंग्रेजी के वर्ड ऐसे घूम रहे हैं ना तो किसी को पता ही नहीं उसके बारे में. देखिए आप खरोंच मार लीजिए या केमिकल डाल लो अपने स्किन पे, थोड़ा केमिकल डाल लो, खरोंच मार लो, जलन होता है ना तो वो इन्फ्लेमेशन है. तो आप जब भी दवाई खाते हैं आपके बॉडी में इन्फ्लेमेशन होता है. आप एंटी इन्फ्लेमेटरी भी खा रहे हैं उससे भी इन्फ्लेमेशन हो रहा है. तो जब भी आप प्रोसेस फूड भोजन जो है प्रोसेस फूड खाते हैं, इन्फ्लेमेशन होता है आपके बॉडी में, वो क्योंकि वो केमिकल्स है ना. आजकल तो हाइब्रिड जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड ही हमारे को अवेलेबल है, तो क्या करें, और उससे भी इन्फ्लेमेशन होता है. तो आपके शरीर में जब भी इन्फ्लेमेशन होता है, कुछ भी गलत डालेंगे तो लिवर उसका लोड लेता है, लिवर उसमें से खराब चीजों को बाहर निकालने की कोशिश करता है, तो लोड लेता है उसका, तो लिवर इन्फ्लेमेशन लिवर को हो जाता है. अब बेचारा क्या करे, आपको पूरे शरीर में तकलीफ हो रही, आप ज्यादा काम करेंगे कम काम करेंगे,
आप तो रेस्ट करने की कोशिश करेंगे। लिवर बेचारे को इन्फ्लेमेशन होता, वो भी रेस्ट करता। अब एक और तरीका मैं बताऊं, थोड़ा घी लगा लो, देखो इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगा, जलन कम हो जाएगा। घी लगाएंगे ना, जलन कम हो जाएगा। अब आपका लिवर भी बेचारा थोड़ा घी लगा के अपना इन्फ्लेमेशन कम कर रहा है, जिसे कहते हैं फैटी लिवर, अब उसको करने नहीं दे रहे, वो भी बेचारा घी लगा के अपने इन्फ्लेमेशन को कम कर रहा है। वो अपने शरीर में, हमारा बॉडी अपने शरीर में कॉर्टिसोल बनाएगा ना, जैसे इन्फ्लेमेशन होगा तो कॉर्टिसोल एक चीज होती है, एक कॉम्प्लेक्स होता है जिसकी इन्फ्लेमेशन को कम करता है। कैसे बनाता है कॉर्टिसोल? माल क्या चाहिए उसको? कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड चाहिए। मगर कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बढ़ेगा तो आप कहेंगे नहीं, गलत कर दिया, गलत कर दिया। फीवर करके कोरोना को खत्म करने की कोशिश करता, फटाफट पैरासिटामोल डोल लो, क्रोसिन खा के उसको कम कर देते, कहते गलत कर दिया, गलत कर दिया। उल्टी करता, आप उल्टी बंद कर देते हो, दस करता, दस बंद कर देते। इस शरीर को क्रिमिनल बना दिया आपने, ये कुछ भी कर रहा है अपने को बचाने के लिए, उसको करने नहीं दे रहे। इस तरीके से अगर आप अपने बॉडी का टॉर्चर करेंगे तो वो भी एक दिन गिवअप कर देगा ना, छोड़ देगा, भैया परेशान हो गए तुमसे, जो मर्जी कर लो। तो आजकल लोगों की बॉडी गिवअप कर रही है, मल्टीपल ऑर्गन गिवअप कर रहे हैं, कहते हैं जी बस हो गया, दुकान बंद, तुमसे ना हो पाएगा। एक ही शरीर है आपका जिसकी वजह से जीते हैं, और उसको टॉर्चर पे टॉर्चर, टॉर्चर पे टॉर्चर। इसीलिए कहता हूं आप फिरंगियों के चक्कर में पड़ गए हैं, सबसे मूर्ख प्रजाति है पूरे मानव इतिहास में, इतनी मूर्ख प्रजाति नहीं हुई जो अपने आप को ही टॉर्चर करे। किसी भी, उनको कोई भी आइडिया लगता है, टेबल पर बैठ के कोई भी आइडिया बनाते हैं, साइंस का नाम डालते हैं और कहते हैं कि ये करो। और आप सोचते हो साइंस के नाम डाल दिया है तो आपको लगता है ये साइंटिस्ट बहुत समझदार हैं, ये सबसे मूर्ख हैं जो इस पे काम कर रहे हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का एक रिसर्च है, कहता है 25 साल किसी को पढ़ा दो ना तो 70% इंटेलिजेंस गोल खत्म। एक और एग्जांपल दूं मैं आपको, आपको समझ में आएगा, बार बार कह रहा हूं आप लोग समझदार हो, जरा ध्यान से समझिए। कितने लोग जानते हैं आपका हार्ट ब्लड को पंप करता है? कितने लोग जानते हैं यहां पे? सभी जानते हैं ना, अभी हाथ नहीं उठा रहे कि स्वामी जी ने कुछ उल्टा कुछ और ही बताने वाले सब जानते हैं ना कि आपका हार्ट ब्लड को पंप करता है। पता है आपको आपका हार्ट ब्लड को पंप नहीं करता? पता है आपको? कौन कह रहा है ये? कटिंग एज मॉडर्न रिसर्च ये कह रही है कि हार्ट ब्लड को पंप नहीं करता। और आपको ठीक किस बिहाफ पे किया जा रहा है? हार्ट ब्लड को पंप करता है पे, तो आप ठीक होंगे या हार्ट अटैक नंबर वन कॉज ऑफ डेथ बनेगा? नंबर वन कॉज ऑफ डेथ है दुनिया में हार्ट डिजीज, क्योंकि आपका फंडामेंटली गलत है। हमने 10,000 साल पहले इसका नाम रखा, इसका नाम क्या रखा? हृदय, हृदय। ह्री का मतलब होता खींचना, दय का मतलब होता है देना। ह्री का मतलब खींचना था। हां जी, हार्ट ब्लड को पुल करता है, खींचता है, पंप नहीं करता। ऐसी समझदारी लेके कहां जाने वाले हम? यही तो आएंगे, यही तो हाल होने वाला है हमारा, यही हाल होने वाला है हमारा। तो प्लीज कम आउट ऑफ योर आइडिया अबाउट हेल्थ एंड डिजीज। जो गूगल में लिखा हुआ है कम से कम वो पढ़ के आइडिया ना बनाए। मैं ये नहीं कह रहा कि हर एक चीज गलत लिखी हुई है, नहीं, ऑब्जर्व करना तो कोई भी कर सकता है ना। लाल पानी को लाल पानी, नीले पानी को नीले पानी कहने में कोई समझदारी तो नहीं है ना, ये ऑब्जर्वेशन है। समझदारी उसके पीछे जाती है। तो जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि कैसे हमारा दिमाग बिल्कुल ही घूम चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रचना जी। कैन वी टेक अप द क्वेश्चंस फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स? वसफ सर, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। श्राबोनी रॉय, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। यस मैम, हेलो।
हाँ जी बोलिए. Yes, I am from Calcutta. Sir, मेरा both knee में osteoarthritis है and doctor ने बोला replace करने के लिए 16 को. अभी तक मैंने नहीं कराया, ऐसा ही exercise करके ही है, लेकिन अभी pain बहुत बढ़ गया sir, क्योंकि मेरा उसका साथ साथ थोड़ा blood pressure भी आ गया, साथ में thyroid problem है, साथ में अभी cholesterol भी ज्यादा हो गया, movement कम हो गया. क्या करूं सर, इसलिए कोलेस्ट्रॉल ज्यादा क्यों हुआ अभी कुछ समझाया, समझ में आया आपको? हाँ सर, हाँ सर. हाँ, रिस्क बढ़ गया आपके बॉडी में. अब जितना अब देखिए कैसे कैसे इस साइकिल में फंसते हैं. आपको प्रॉब्लम ज्यादा आएगा, ज्यादा दवाई खाएंगे, ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ेगा, फिर ज्यादा दवाई और ज्यादा प्रॉब्लम, फंस गए. अभी क्या करना है? हाँ, अभी क्या करना है? हाँ, अभी क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ. देखिए, सबके लिए, जिनका जिनके साथ में थोड़ा इश्यू है, जिनको बोल दिया कि नी रिप्लेसमेंट करवा दे, वो क्या करें? रिप्लेसमेंट तो कभी भी करवा लेंगे, 6 महीने बाद भी करवा सकते हैं. तो 6 महीने का टाइम दे दो अपने शरीर को. हाँ सर, थोड़ा एक कमिटमेंट के साथ में 6 महीने का टाइम दे दो अपने शरीर को कि अगर मेरे को रिलीफ मिल जाता है 6 महीने में, अभी से मैं बहुत अच्छे स्टेज में हो जाती हूं, तो फिर आप देखिए कि आप प्रोग्रेस की तरफ में जा रहे हैं, आप ठीक होने की तरफ में जा रहे हैं, तो थोड़ा सा और काम करेंगे, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, आपको जरूरत नहीं पड़ेगी नी रिप्लेसमेंट की. तो एक मौका देके जरूर देखना है ना. अभी क्या होगा, ब्लड प्रेशर भी आपका नॉर्मल हो जाएगा, आपका थायराइड भी नॉर्मल हो जाएगा, जैसे अपने शरीर पे काम करेंगे ना, तो ये चीजें भी आपको नॉर्मल हो जाएंगी. फिर ये जो इन्फ्लेमेशन है ये भी कम हो जाएगा. ज्यादा चांस क्या है कि आपको नी रिप्लेसमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी. थोड़ा मैं करना नहीं चाहती. हाँ, थोड़ा मौका दे दीजिए. हाँ, थोड़ा एक कमिटमेंट ले आइए अपनी लाइफ में. हाँ, 6 महीने का मुझे अपने शरीर पे काम करके इसको बहुत अच्छा बनाना है. हाँ, फिर आप अगर प्रोग्राम में आओगे तो हम छोड़ेंगे भी नहीं आपको, चिंता क्यों कर रहे हो. फीस जमा किया सर. ओके सर, थैंक यू सर. कोई और क्वेश्चन? रवि शंकर सर, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. रवि शंकर सर. यस स्वामी जी, गुड इवनिंग. गुड इवनिंग जी, बोलिए स्वामी जी. या गो अहेड, गो अहेड. मेरा ना एक्चुअली अभी 15 दिन पहले ये हुआ कि पैर में थोड़ा सा दर्द हो रहा था. आई वेंट टू डॉक्टर, वो कह रहा है L4 और L5 का गैप खत्म हो चुका है, फिजियोथेरेपी कराइए, 15 दिन में आपका क्या कहते हैं MRI कराएंगे, फिर आपको ऑपरेशन में जाना पड़ेगा. तो फिजियोथेरेपी अभी चल रहा है मेरा, और तो आपका कोर्स में ऑलरेडी एनरोल हो चुका हूँ. तो मैं ऑपरेशन तो कराऊंगा नहीं अभी, मैंने बताया ठीक है. और मेरे को बैक सपोर्ट के साथ ही बैठ सकता हूँ मैं. हाँ, वो अभी आप देखेंगे. एक चीज मैं आपको बता रहा हूँ, वो अभी से शुरू कर दीजिए, ठीक है ना. वो आपको देखेंगे, आपको बैक में बड़ा फायदा हो जाएगा. मैं ये कोई भी कर सकता है, ये तो जेनरिक चीज है. एक तो ये कि आपका जहां पर भी प्रॉब्लम है ना, वहां पे थोड़ा पानी में भीगा हुआ पट्टी आधे घंटे तक लगाइए, वहां पर डालिए. आप जैसे लोअर बैक में है तो एक टॉवल बांध सकते हैं, या पेट के बल लेट के ऊपर एक गीली पट्टी डाल सकते हैं. उससे आपको उस एरिया में कम से कम इन्फ्लेमेशन कम होने की वजह से आपको फायदा हो जाएगा. दूसरी बात यह है कि आप थोड़ा स्लैंट लेटिए. स्लैंट का मतलब होता है पांव ऊपर होने चाहिए, सिर नीचे होने चाहिए, है ना. पांव के नीचे 3 तकिया लगा लो, कमर के नीचे 1 तकिया लगा लो, और सिर जो है वो नीचे रहे. ऐसा अगर स्लैंट अगर आप कम से कम 24 मिनट, मतलब आधा घंटे का एक टारगेट बना के रखो, आधे घंटे तक अगर आप इस तरीके से लेटते हैं, उस समय आप कुछ भी कर सकते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके शरीर में जो एक चीज कहते हैं, जिसे कहते हैं अपान बल. अपान बल का मतलब क्या होता है? आपको जमीन पे खींच के रखने का स्ट्रेंथ होता है अपान बल. तो ये जो है ये मजबूत होगा, और रीढ़ की हड्डी का लोअर पार्ट जो है ना, उसके अंदर पेन फैक्टर्स और वीकनेस वो कम हो जाएगा, है ना. स्ट्रेंथ बढ़ना शुरू हो जाएगा आपके रीढ़ की हड्डी का लंबर एरिया जो है ना, लंबर का एरिया, कमर का हिस्सा, जिसमें को कमर में दर्द भी होता है जिन लोगों को, है ना. तो उसमें अगर थोड़ा स्लांट ऊपर पांव और नीचे सिर, हफ्ते में कम से कम, अगर रोज नहीं भी कर सकते तो 3-4 बार कम से कम करें. जिनको ज्यादा प्रॉब्लम है थोड़ा रोज करने की कोशिश करेंगे शुरुआत में,
तो क्या होगा कि एक एक और चीज आपको देखने को मिलेगा कि पेट आपका एकदम से पूरा साफ होने लग गया, अच्छे से साफ होने लग गया। तो ये अपान शक्ति जैसे ही बढ़ेगी, एक तो पेट साफ होना शुरू हो जाएगा, डिटॉक्स होना बॉडी का ठीक हो जाएगा, और ये बल बढ़ने के कारण लंबर स्ट्रेंथ जो है आपके शरीर का, जिसको बेसिकली और भी कॉम्प्लेक्स है, और भी इसमें अगर बताऊं तो मूल स्ट्रेंथ कहते हैं, मूलाधार का स्ट्रेंथ भी कहते हैं इसको हम, ये बढ़ने पे आपके शरीर में आराम आ जाएगा। दर्द के जितनी भी संभावना है ना, वो कम हो जाती है, दर्द पेन फैक्टर्स कम हो जाए, खास करके हिप रीजन का, लंबर रीजन का पेन फैक्टर भी कम हो जाए। तो ये तो कोई भी कर सकता है, आप करना शुरू कर दीजिए। और हमेशा याद रखिए आपके पूर्वजों ने क्या बताया कि जब भी इस तरीके की चीज हो, ये कहीं ना कहीं वात दोष है, और कोई भी हेवी ऑयल, गरम तेल, हेवी ऑयल है ना, जैसे तिल का तेल हो गया है ना, जो हेवी ऑयल है वो बहुत, जैसे एरंड का तेल हो गया, कैस्टर ऑयल हो गया, ये चीज अगर वहां पे, हमेशा कोशिश कीजिए कि वहां पे थोड़ा लगाएं, उससे आपको आराम मिल जाएगा। ये सब सपोर्टिव बता रहा हूं, ये क्यूरेटिव नहीं है, क्यूरेटिव तो कुछ है ही नहीं, है ना। आपको तो अपना मेटाबॉलिक फैक्टर, जो व्यान पक शक्ति है, वो सब बढ़ाना पड़ेगा, वो तो आप प्रोग्राम में आके सीखेंगे, धीरे धीरे करके वो आप इम्प्रूव कर देंगे, बट ये सपोर्ट के लिए मैंने बताया कि ये भी साथ में शुरू कर सकते हैं अभी से। और स्वामी जी, कोई? हाँ जी, पेन बिल्कुल नहीं है हाँ, पेन अगर आपको नहीं है ना, स्वामी जी, पेन हाँ देखिए, इसके दो कारण हो सकते हैं, मैं आपको, बिल्कुल नहीं है। हाँ मैं इसके दो कारण हो सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। आजकल ना न्यूरो डीजेनरेशन बहुत होता है, और वो उसका लेवल भी बहुत ज्यादा हो रहा है, तो कई बारी क्या होता है, नंबनेस, नंब हो जाता है, नस न्यूरोपैथी जो है ना, वो कॉमन चीज होने लग गई है, इवन यंगस्टर्स में न्यूरोपैथी आने लग गया है। न्यूरोपैथी आने के कारण क्या होता है, सेंसेशन खत्म हो जाती है कभी कभी नसों की, सेंसेशन खत्म हो रही है नसों की, तो आपको पेन तो नहीं होगा, लेकिन वो आपको स्कैन में दिखाई दे जाएगा, एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज ये है, कभी कभी ये गेस वर्क होता है कि ये चीज खराब हो गई जी, ये चीज, कभी कभी ये गेस वर्क भी होता है, जैसे कैंसर एक गेस वर्क है, कैंसर का कोई ट्रीटमेंट, कोई निदान है ही नहीं, डायग्नोसिस होता ही नहीं। पता है किस चीज का डायग्नोसिस होता है, ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन का डायग्नोसिस होता है, अंदाजा लगाया जाता है कि जहां ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन ज्यादा है वहां कैंसर ज्यादा है, स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री, स्टेज फोर, ये जो अंदाजा है कोई भी लिख के नहीं देता आपको। तो डॉक्टर्स आजकल कंडीशन को देखते हुए या इतने एक्सपीरियंस को देखते हुए कभी कभी अंदाजा लगा के बोलते हैं। तो ऐसे भी केसेस हैं जिनको कि वो प्रॉब्लम 3 महीने 6 महीने बाद ठीक हो जाएगा, मगर उनपे सर्जरी कर दिया जाता है, या उनका मेडिकेशन चालू करने के कारण उनका डिजीज एक्सटेंड कर जाता है। अगर शरीर को अगर आप थोड़ा छोड़ दें, इंसान ने पृथ्वी की तरफ देखा तो पृथ्वी बर्बाद हो गई, जानवरों की तरफ देखा तो जानवरों को मार डाला, अपनी तरफ में भस्मासुर है इंसान, जहां हाथ रखेगा बर्बाद हो जाएगा, अपने शरीर की तरफ देखा तो शरीर बर्बाद कर दिया। तो इस दुनिया में भस्मासुर है इंसान, अनलेस एंड अनटिल वो इस टेंडेंसी से, इसीलिए हमारी परंपराओं में, हमारे संस्कृति में विद्याध्यन उसी इंसान के हाथ में विद्या का रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया जाता था, या हेल्थ, दो चीज, तीन चीज, तीन चीज का रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी इंसान के हाथ में दिया जाता, तीसरी चीज क्या, स्पिरिचुअलिटी जिसे आप कहते हैं, आध्यात्म, एजुकेशन, हेल्थ और आध्यात्म, ये केवल उसी इंसान के हाथ में दिया जाता था जिसका कोई सेल्फ गोल नहीं हो, जो अपने हिसाब से वो फ्री हो चुका हो, मुक्त हो चुका हो, है ना। और ये अगर हम बिजनेस बना दें इसको, तब ये गड़बड़ हो जाता है, फिर हम गलत जगह पे, ऐसा नहीं कि बिजनेस गलत है, मगर इंसान की टेंडेंसी उसके कारण गलत चली जाती है। तो अभी तो ऐसा है नहीं, तो हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल चलाना है तो सर्जरी तो करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, दवाई बेचनी पड़ेगी कि नहीं बेचनी पड़ेगी, पेशेंट चाहिए ना, और वो कैसे होगा जब सर्जरी करेंगे, और कई जगह आइडिया होता है कि सर्जरी कर भी दिया तो कोई नुकसान तो होगा नहीं, तो कर देते हैं। तो ये सब आइडिया कभी ना कभी खत्म होना पड़ेगा, इसको खत्म होना चाहिए।
तो ऐसा भी है जहां पे कि नहीं पता चल रहा है तो सर्जिकली ठीक करने की कोशिश की जाती है, विच कैन बी अनदर डिजास्टर। देखो सर्जरी, जब महर्षि सुश्रुत ने सर्जरी का साइंस लिखा तब उन्होंने उसमें मर्म ज्ञान को डाला था, पर हिपोक्रेटस आया और सर्जरी सीखा, मर्म ज्ञान समझ में नहीं आया क्योंकि इतना तो समझदार था नहीं, वो बेवकूफ था। तो इसी वजह से सर्जरी ने एक बिल्कुल ही गलत टर्न ले लिया है, जिसको कि हमें अपना के आयुर्वेद में वापस लाके उसको वापस ठीक करना पड़ेगा, है ना। उसके बारे में इतनी जल्दी तो नहीं होगा, उसमें टाइम लगेगा, हम लोग काम कर रहे हैं उस तरफ में, आप लोगों का भी योगदान तो चाहिए ना, क्योंकि सब कुछ तो हम इंसान लोगों के सभी के लिए ही हो रहा है। तो कभी कभी आयुर्वेद के डॉक्टर के पास में भी चले जाइए, उसको भी थोड़ा रोटी पानी का जुगाड़ कर दीजिए उसका। अमेरिका को ही क्यों पैसा देना सारा का सारा, आप जो दर्द की दवाई खाते हो बाकी दवाई खाते हो उसको अमेरिका का कट जाता है, पेटेंट करा रखा है ना, तो अमेरिका को ही सारा पैसा क्यों देना है आपको। हमारे देश में हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टर वैद्य को देंगे, वो काम करेंगे इस तरफ में तो और भी नई नई चीजें आएंगी। तो ये तो आम जनता बाकी हम लोगों को सोचना पड़ेगा कि क्या डायरेक्शन चूज करें। ओके, एनी अदर क्वेश्चन फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स, एनीबॉडी फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स हु वुड लाइक टू आस्क देयर क्वेश्चंस? I don't think anybody. So we'll close this webinar. आप लोगों का वेबिनार ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, और आप लोगों का जीवन सुखमय हो, किसी भी रोग से मुक्त हो, कर्म दोष से मुक्त हो, ऐसी मेरी शुभकामना। Thank you so much. And good night to all the participants. Stay well, stay healthy. Signing off, Rachna.